সেন্ডো লাগবে নাকি জানি কি নাম্বারটা হবে তো নেই কেটে গেল লাইফটা কেন কি জানি দরকারের সময় কেউ ফোন তোলে না, এটাই হলো অসুবিধা হয়ে যায় আমার। আমি আমিও করেছি, তুলছে না তো সবাই। দরজাটা নক করলে তো ও সাড়া পেয়ে যাবে না? কি করে আমার আমার তো আমার আমার তো দরকার ওকে, সবাইকে আমার দরকার, আমি কথা বলবো। ওরা জানে এরকম ঘটনা, বললাম তুমি না যাও, বেলটা বাজাও, আর আমি এদিক থেকে ফোন করছি, কথা বলবো না বাইরে গিয়ে। তোমার কি হলো? কথা বলবো না, শুধু বেল বাজাবা। ক্যামেরাটা অন করি, কমেন্ট দেখতে পাচ্ছ না? এই তো হ্যালো না কমলমণি, বেল বেল বাজাচ্ছে তো শঙ্কর গিয়ে।
হ্যালো, কি হয়েছে? আরে দেখো, সব নাক ডেকে ঘুমোচ্ছে। তো মানা করলাম, আমাদের বেল বাজিয়েই যাচ্ছে শঙ্কর গিয়ে। ফোন করছি, সব ফোনেও তো রিং টুট করে রাখবে। ক্লান্ত না, একটা জার্নি, কতটা রাস্তা জার্নি বলো তো। খাওয়া নেই, দাওয়া নেই, ঘুম নেই, সবাই কি আর আমি বলো, প্রত্যেকের শরীর আছে না। আর বেল বাজাতে হবে না, বেল বাজিয়ে যাচ্ছে, ও তো উঠবেই না, বেলে উঠছে না। প্রচুর বেল বাজাচ্ছে শঙ্কর, যেমন ড্রাইভার তেমন। কিছু যে করবো, খাবো বলো না, খাবারটা আনতে যেতাম। বলো, তো ও তো বাইরে আছে সব। হ্যাঁ হ্যাঁ চলছে, জেগে আছো, থ্যাংক ইউ। চলছে, লাইফ চলছে, সেই ভরসাতেই তো লাইফ চলে গো। লাইফটা তো আর এমনি এমনি চালিয়ে রাখি না, তোমরাও নেটের ব্যালেন্স পুরো এমনি দেখছো না। হ্যাঁ হ্যাঁ, সমাধি, গলা শুনেই বুঝি আমি, দু একবার কথা বললেই গলা শুনে বুঝে যাই। আচ্ছা থাকো, অবশ্যই অবশ্যই অবশ্যই, ঠিক আছে দিদি, আমারই আছে দিদি। কিন্তু আমি কাউকে তো, তুমি জানো আমি তো কোনো রকম অন্যায় করছি না, যে একটা মানুষকে, তুমি জানো এই যে মেদিনীপুরে যে কেসটায় গেলাম, ওই যে অন্ধ্রপ্রদেশ থেকে ওরা গেল, ওরা ফোন করেছিল, হ্যাঁ ম্যাডাম আমার, ম্যাডাম আমাদের এখান থেকে গেল, এখান থেকে গেল, ম্যাডাম আমি হোটেল লাগলে আমি সমস্ত ব্যবস্থা করে দেব। উনিও ভিক্টিম, উনি কাজ পেয়েছেন, উনিও টাকা দিয়েই নিয়ে গেছিলেন মেদিনীপুরে। এক্সট্রা দিন ছিল বলে এক্সট্রা টাকাও পেমেন্ট করেছিলেন উনি, তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে থেকে উনি আজকে আমি এখানে এসেছি, ওনার তো কোনো প্রয়োজনই ছিল না। বলছে ম্যাডাম যদি আমাদের এদিকটাই থাকে তাহলে আমি হোটেল মোটেল সব কিছু করে দেবো, ম্যাডামকে কিচ্ছু করতে হবে না, আর ম্যাডাম একটু আমার বাড়িতে আসুক, এটাই তো পাই মানুষের কাছে। হ্যাঁ, অ্যাপ্লিকেশন দেবে না আমাকে, অ্যাপ্লিকেশনটা দেবে না, কিন্তু আমাকে কাজ করতে হবে, অ্যাপ্লিকেশন ছাড়া কাজ করব কি করে? এই এত বড় ঘটনাটা ঘটলো শুধুমাত্র অ্যাপ্লিকেশন লেখা নিয়ে, নাহলে সবই মানিয়ে নিচ্ছিলাম।
না না, আমি আবেদন ছাড়া যাব কি করে? পয়সাটা তো মেন নয়, ডকুমেন্টস। আমি সবার আগে মানুষের ডকুমেন্টস নিই, আমি পয়সা তো নিই না। হ্যাঁ, আমি লাইভ করে করি, একদমই তাই, একদমই। ও অ্যাপ্লিকেশন করব না, আমি যাব, এটা কি আমাকে কাজ করতে হবে? আমাকে সন্ধ্যাবেলায় বলছে কি আমরা, ও যেখানে যাবে আমাকে সেখানে যেতে হবে। আমি বলি দেখো বোন, আমি সন্ধ্যাবেলায় আমি কোনো কাজ করব না, কারণ প্রথমত আমি হিন্দিটা ঠিক মতো বলতে পারি না। আমি যদি হিন্দিতে এক্সপার্ট হতাম তাহলে বাবা আমি গিয়ে সব কিছু বোঝাতে পারতাম। আমি ম্যাডাম এসে, ম্যাডামের সাথে আমি হিন্দিতে ঠিক মতো কথা বলতে পারছি না, আমি আমার মনের কথাটা ব্যক্তই তো করতে পারবো না। মানুষ তো আমাকে চত্বরটা মেরে চলে যাবে, মান সম্মান নষ্ট হবে, আমি কেন করব? দিনের বেলায় কাজে নামলাম, রাত 2-3 বাজুক তাও তো মানুষ জানবে যে না আমি অফিস টাইমে কাজে নেমেছি, তাই না? কিন্তু আমি, আমাকে যদি এখন সন্ধ্যাবেলায় ও টোটো করে চলে গেল বলে আমাকেও গাড়ি নিয়ে বেরিয়ে যেতে হবে, পিছু পিছু পয়সা দিয়ে নিয়ে এসেছে বলে, এটা তো কোনো ম্যানার্স নয়, ম্যানার্স নয়। এটা কোনো কাজের রুলস নয়। কি বলবো, আমি এই জীবনে প্রথম দেখলাম এই ধরনের মানুষ। সবাই ভাবে কি বলতো, পয়সা দিলেই মনে হয় আমাদের মতো সমাজসেবিকাদেরকে হাত করা যায়। সমাজসেবিকারা কি টাকার জন্য আসে রে বাবা? তোদের কাছ থেকে কত টাকা ইনকাম করবে? সমাজসেবিকা কাজ করে, অক্লান্ত পরিশ্রম করে আজকে এই যে ভাইগুলো ঘুমিয়ে পড়েছে, তাই না? আজকে হ্যাঁ, তাদেরও তো শরীর আছে। এখন যদি আমি বলি তোমার ডিউটিতে ঘুমিয়ে পড়ে, কারণ ওদের, আমাকে তো এটা ভাবতে হবে। আমি ওদেরকে নিয়ে এসেছি বলে, পয়সা পেমেন্ট করবো বলে, ওদের শরীরটা, ওদের খিদেটা আমি খাই না খাই ওদেরকে তো খাওয়াতে হবে। এই ন্যূনতম সেন্সটুকু যদি মানুষের মধ্যে না থাকে তাহলে কি করে কাজ করবে? হ্যাঁ, কি বলবো, অবশ্যই দিদি, থাকো সাথে। হুম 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 একদম একদম। কালকে ফিরবো, আমার তো কাজ তো করতে ও বললো না। ও যদি একটু বলতো, ওই লাস্টেও যখন ও রুমে এলো, যদি ভদ্রভাবে একটু বলতো, দেখুন ম্যাডাম আমি কোনো টাকা পয়সা রিটার্ন নেব না, আমার ভুল হয়ে গেছে, ছোট বোনের মতো আমি, ঠিক আছে আমাকে ক্ষমা করে দিন, আমি অ্যাপ্লিকেশনটা লিখে দিচ্ছি, আপনি কাজটা করে দিন। ও যদি এইটুকু কথা বলতো তাও তো আমি ওকে ফেরাতাম না রাতের বেলাতে। আমি অবশ্যই কাজ করে দেওয়ার যে চেষ্টা করতাম। আরও এখন অনেক মানুষ আছেন, তাদের হেল্প নেব, সবাই ফোন করেছে হেল্প করবে বলে। ওর স্বামীকে খুঁজে বের করার জন্য এই লোকে ফোন করছে, এ ফোন করছে, সে ফোন করছে, কি প্রয়োজন মানুষের বলো তো? লাইভ দেখে ফোন করে মানুষ সহযোগিতা করা, দিদি ওর দেখাও, ছবিটা দেখাও, দিদি অ্যাড্রেসটা, দিদি আমার এখানে এসো, আমি দেখে দিচ্ছি, দিদি এটা এই ব্রিজ, ওর স্বামীকে পাওয়ানোর জন্য। আর সেই সব ফ্যান ফলোয়ারদেরকে ওই ধরনের নোংরা নোংরা ভাষা বলবে, এটা কি মানা যায়? আমার, তুমি তো মেরে দিতে দিদি, আর আমাকে যে কত ঠান্ডা মাথায় কাজ করতে হয় আমি শুধু একমাত্র জানি দিদি। আমি প্রচন্ড হট টেম্পার মানুষ দিদি, কিন্তু আমি যে এত কুল হয়ে কি করে কাজ করি। আমি বাড়িতে কিন্তু আমি হট টেম্পার সব সময় আমার, কিন্তু আমি ফিল্ডে নামলে আমি সব সময় কুল হয়ে কাজ করি। আমি হলো কি, দেখো তুমি যদি টাকা নিয়ে কথা বলো তাহলে ভাই আমি নত হব না, তুমি আমাকে সম্মান নিয়ে কথা বলো আমি তোমার কাছে নত হয়ে যাব। আমি ম্যাডামের কাছে নত কেন? ম্যাডামের মধ্যে যে ইয়েটা দেখলাম, কথাবার্তা, ওনার বডি ল্যাঙ্গুয়েজ, ওনার সমস্ত কিছু, ওনার স্নেহ মায়া মমতা যতটুকু পেলাম, ওনার প্রতি আমার শ্রদ্ধা বেড়ে গেল। একটা সততা কাজ করছে, প্রকৃত উনি সমাজ সেবিকা, প্রকৃত উনি সমাজের জন্য যখন উনি পদাধিকারী ছিলেন তখন কিছু কাজ করেছেন। এখন হয়তো উনি রিটার্ন নিয়েছেন, কিন্তু বিষয়টা হলো কি, তারপরেও ওনার এর মধ্যে ইচ্ছা শক্তি আছে যে আমি তো আপনার সাথে কাজে যুক্ত হতে চাই, কি করতে হবে বলুন। এই কথাটা যে উনি বললেন, এটা আমার দিদি কত বড় পাওয়া তুমি বলতে পারো? তার মধ্যে এই রকম ক্লায়েন্ট আমার এরকম অপপ্রচার করছে, সেই জায়গায় এরকম একটা পাওয়া। হ্যাঁ,
একদমই তাই। খেলে দিদি, খেলেই মানুষ সুস্থ থাকে না, না খেয়েও সুস্থ থাকা যায় যদি মনে শান্তি থাকে। আমি সেটাই, ঠিক আছে, হুম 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 একদম। দিদি দাঁড়াও তো, রাখো তো, আমি ড্রাইভারকে ফোন করি, ওকে তোলা যাচ্ছে না, খাবারটা যে নিয়ে আসবো ড্রাইভারই ঘুমোচ্ছে, দাঁড়াও 1 মিনিট। থাক না, লেখাটা তো নয়, বলো। হ্যাঁ বলো, ও ঠিকই বলেছে, থাক। বলছি কি, ওই ইয়েকে তোলা যাচ্ছে না, ড্রাইভারকে, খাবারটা যে আনবো আমি, খাবো, আমার গাড়িতে খাবার আছে, আমি খাবারটা আনতে পারছি না, ড্রাইভার অগুড়ে ঘুমাচ্ছে। আর ড্রাইভার জানে যখন যে ওটা শুধু ওর একার রুম নয়, শঙ্করের রুম, শঙ্কর আর ও একসাথে থাকবে, সেখানে ও দরজাটা বন্ধ করে, দরজা বন্ধ করে লক করে শুয়ে আছে। আরে ওকে তো রুম দিয়েছি, কেন গাড়িতে শোবে, রুম দিয়েছি তো শঙ্কর আর ওর। বেল মেরেছো, বেল মেরেছো, হাজারবার বেল মেরেছে, দরজা ইয়ে করেছে, ফোন করেছে, উঠছে না তো। দুটো নাম্বার আছে, রাজুটাকে ফোন করতে বল, বড়টাকে। ওদের তো উঠে রেডি হয়ে গেছে, ওদের তো বলতে হয়নি। তো কেমন ঘুমোচ্ছে ও, মানুষ বেল মারছে তারপর উঠছে না, এসব মানুষ নিয়ে তো কাজে আসাটা খুব রিক্স। ওই যে গাড়ির কিলোমিটারের ছবিটা তোমার তোলা আছে না, দাও তো দেখি, হিসাব করি। হোটেলের রুমের বিল নিয়েছো, বিলগুলো দাও। বিল দিই, বিল দিই, বিল দে, পাকা বিল দেবে ঘুরে যাওয়ার সময়, পাকা বিল যাওয়ার সময় দেবে। তুমি ড্রাইভারকেই ফোন লাগাও, হ্যালো হ্যালো, দুটো নাম্বার, ঠিক আছে, রাজুকে ফোন করেন, রাজুকে ফোন করে তুলে বলেন যে ওরা আরেকটা নাম্বার কল করে তুলতে হবে। যে একটা নাম্বারে তুলছে না, সে দুটো নাম্বারে ফোন করে কি করে তুলবে, রিং তো ফোনে সে একই হবে রে বাবা। ফোন সাইলেন্ট করলে সব সাইলেন্ট হয়, একটা ফোন সাইলেন্ট হবে আর একটা ফোন এরকম করে চলবে, এটা হয় না, কি মাথা ব্যথা সব গেছে আমাদের। ফোন সাইলেন্ট করলে সব ফোন রিং রিং বাজবে না, একটা ফোন সাইলেন্ট হয়, একটা ফোন একই ফোনে, ও তো দুটো ফোন না একটা ফোন, আর দুটো ফোন, দরজা আমি বাড়ি মারি গা গিয়ে, দেখুক ট্রাই করে, নাহলে আমি যাচ্ছি।
গাড়ির চাবিটা যদি তুমি নিয়ে রাখতে তাও হতো। চারটে তো বাজেই, ম্যাডামের নাম্বার ডায়েরিতে নোট করো, আমাকে হিসাবগুলো করে নিই। আমার আগে কাজু ছিল তো, কাজু কর দেখে চলছে। ভগবান একটা খাবার রেখে দিয়েছে কাজু করে। খাও এখন বসে, রাখো, রাখতে হবে না, খাও, পেটে জ্বলছে। হিসাব করতে বলিনি, শুধু কিলোমিটারটা দাও। কতক্ষণ ধরে ফোন করছে না? রেডি তো, ড্রাইভারই তো আমার ভুগিয়ে দিচ্ছে। খাবারটা যে নিয়ে আসবো, আমার খাবারটা, ও তো আবার এসেছিল রুমে ঢুকে তোমার সামনে, ওর খাবারটা কেউ খায়? তোমার জ্যাকেট নেই আর কিছু আনোনি? তুমি ড্রাইভারটাকে ডাকো তো, তুমি আর শঙ্কর কি দরজাটা বাজিবে না? তাও তো ও তো গাড়িতে ঘুমাতে ঘুমাতে এসে, তো ঘুমায়নি, এই তো গাড়ি চালিয়েছে আর্ধেক। ওকে তো ঘুমাতে দিয়েছি আসার সময়তে, প্রচুর ঘুমিয়েছে ও। এক্ষুনি তো গেল, আমার সাথে কথা বলতে বলতে তো গেল, এক্ষুনি কোথায়? 7:30 বাজে। হ্যাঁ, চারটে তো ভাই, তুমি ডাকো, ওরা উঠে পড়বে। ডাকো, যাও, এখানে টাইম নষ্ট করে নাম লাভ নেই। দাও ফোন নাম্বার দাও। তোমার এই বুড়ো ভাব বন্ধ করো। মাথায় কিনিং আছে, তুমি কেটে করো, তুমি ইয়েটা করো, ওখানে করো, মেন জায়গায়। তুমি কথা বলতে বলিনি, লেখো না, লিখে লিখে কথা বলো। ফোনে চার্জ হচ্ছে না, ওই ফোনটা কই ক্যামেরা করতে নিয়ে গেলে? কটা পছন্দ হচ্ছে? করতে হবে, ভোর হয়ে গেছে, এখন রাত্রি নেই। দুটো একটা নাম্বার আমার।
সেটাই তো বললাম যে আমি একটা একটা নাম্বার জানি, একটাই কল করে যাচ্ছি। আরেকটা নাম্বার গাড়ির মালিককে ফোন করতে বলো। গাড়ির মালিককে দিয়েই তো ফোন করাচ্ছি এখন। গাড়ির মালিক তো দুটো নাম্বার জানে, তাহলে আরেকটা নাম্বার নাও। দুটো দিয়েই কল করছে। হলো আমার কথাটা? ফোন সাইলেন্ট থাকলে দুটো ফোনেই রিং হবে। তোমরা গিয়ে দেখো তোর ফোনে রিং হচ্ছে কিনা, সামনে দাঁড়িয়ে ফোন করো তো, গেটের সামনে দাঁড়িয়ে ফোন করো, রিং হলে তো বাড়ি থেকে আওয়াজ হবে। না ওর গাড়ি থাক, আমরা স্টেশনে চলে যাই। ম্যাডামের নাম্বারটা আমার ফোনে সেভ করো, ম্যাডামকে মেসেজ করবো। যখন খুশি ফোন করবো বলে তো আমি একটা মানুষকে ডিস্টার্ব করতে পারি না। অ্যাটলিস্ট 6টার সময় ফোন করাটা ঠিক আছে। তো এখানে টোকো না, আমি দেখে নেব। আমরা টোকো, একটা কাজের জন্য সব কাজ আটকে গেল। এনো হোটেলের নামটা, বিলগুলো দাও, আমি হিসাবে বসি। এখানে ম্যাডামের নাম মানে এখানে একটু ওয়েট কর, আমি আপনাদেরকে হিসাব দেব। এখনো পর্যন্ত যেটুকু খরচা হয়েছে, দাও গাড়ি কিলোমিটার ছবিটা দাও। তোমাদের মানে কি বলবো, আমার কিছু বলার নেই, ভাষাই নেই আমার। ভাষা নেই মানে তুমি নাম্বারটা দেখবে না কত, যখন মানুষ নাম্বার দিচ্ছে তার তো মিস্টেক হতেই পারে। নটা নাম্বার নিয়ে, 10টা নাম্বার নিয়ে বসে কখন থেকে ম্যাডামকে ফোন করো ফোন করো বলছো? কিছু বলার নেই আমার। আচ্ছা হচ্ছে না তো, 9টা নাম্বার তো রাখো, এবার ইয়ে দাও, গাড়ির ছবি দাও, কত কিলোমিটার হয়েছে। ছবিটা দাও আমাকে, কিসের মধ্যে দেবো, মোবাইলটা দাও। এই রাস্তাটা খুলেছে কেন? আপনারা দেখতে পাচ্ছেন গাড়ির কিলোমিটারটা এখানে।
গাড়ি কিলোমিটার হিসাবটা দেখিয়ে দিলাম। কে কে? হ্যালো, হ্যাঁ দিদি বলো। কি জানি, কিছু বুঝতে পারছি না। না না করছি না। ম্যাডাম আমার ভুল নেওয়া হয়েছে। হ্যাঁ, উনিও এত সিনিয়র মানুষ তো, অনেক বয়স ওনার, হয়তো নাম্বারটা দেওয়ার সময় দিতে গেছে কিন্তু একটা নাম্বার মিস্টেক হয়ে গেছে। না, 4টে তো বাজেই, 4টে তো বাজেই। না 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 না, হুম হুম একদমই তাই। হুম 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 না একদম না, আমি যাচ্ছি না তো। অবশ্যই। একদম একদম। দিদি। একদম একদম দেখছি দিদি, আমি তো ওকে ফেলে যেতে পারবো না। না এবার ও তো দরজা খুলছে না, এবার কি অবস্থা একটা মানুষ, কত। একদম একদম একদম। হুম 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 ঠিক আছে দিদি, তোমরা তো আছো, চিন্তা নেই আমার। একদম। হ্যাঁ কিন্তু আমার ভুল হলেও বলবে যে বাবলি তোমার এখানে ভুল। আমার যদি ভুল থাকে তোমরা সকলে মিলে বলবে দিদি, ঠিক আছে? আমার কোনো ভুল নেই। আর একটা কথা বলছি, ওকে আর টাকা কেন ফেরত দেবে ওকে? না দেখো দিদি, আমি তো টাকা ইনকামের জন্য ওর জন্য ছুটি আসেনি, এমার্জেন্সি না। আমি টাকা মানে টাকাটাকে মূল উদ্দেশ্য করে আমায় অবশ্যই ইনকাম করব, কিন্তু একটা লিমিট, একটা লিমিট। আজকে আমি দেখাবো, ও টাকা দিয়েছে তো আমাকে বলছে, একটা দিদি কাজ করলে কিছু দেখা যায় না চোখে দিদি, 2,000 5,000 1,000, ঠিক আছে আমি 10,000 20,000ও রোজগার করেছি সেটা নয়, কিন্তু সেটা কি হচ্ছে, আই যে ওই যে নিরূপা গায়েন ফোন করলো, আগে প্রতিবাদ করলো কেন, ওরও স্বামী চলে গেছে দিদি, ওকেও আমি স্বামীটাকে দেবো বলেছি। আমি বলেছি বোন আমি বিনা পয়সায় কাজ করব, নিশ্চয়ই কেউ পয়সা দিয়ে আমাকে নিয়ে গেলে তার পয়সায় আমি সেই কাজটা করে দেওয়ার চেষ্টা করব। তাই তো, এভাবে ছাড়া, এভাবে ছাড়া দিদি সমাজসেবা কি হয়? যার আছে সে এত জায়গায় টাকা উড়াচ্ছে, তার কাছ থেকে চাওয়াটা তো আমার অপরাধ নয়? এবার গরিব মানুষদের কাছে চাওয়াটা অপরাধ বলেই তো গরিব মানুষদের জন্য আমি চিন্তা করছি, সেটা আমার সমাজসেবামূলক কাজ। আমি নিরূপা গাইনের কাজটা সমাজসেবামূলক কাজ করব, কারণ ওই ওদের ওদেরকে চাইতেই তো আমার কেমন লাগছে। একটা মানুষ যখন আমার চেম্বারে আসে, তাদের পোশাক আশাক চেহারা দেখে কিন্তু আমি গড়িয়ে যাই, ঠিকই কথা, আমি কিন্তু অনেক ঠকি, কিন্তু ঠকার মধ্যে দিয়ে আমি ভাবি যে মানুষ আমাকে ঠকিয়ে যাবে, তার অন্য দিক দিয়ে চলে যাবে, যাক আমাকে ঠকিয়ে কি হবে, এই মানসিকতা নিয়ে আমি চলি। কারণ অ্যাকচুয়ালি তো পয়সা ইনকাম করব মানসিকতাই আমি নামিনি কাজটাই। ও তো তোমাকে ওখানে ফাঁসানোর লক্ষ্য নিয়েই নিয়ে গেছে। একদমই তাই, একদমই তাই। ওর কাজ টাজ কিচ্ছু না, ওর কোনো কাজের দরকারই নেই। যা মেয়ে দেখলাম, ও স্বামীর ঘর করবে কি? অসম্ভব দিদি, হতে পারে না। যদি ও কোনোদিন, আমি বলছি ও যদি সৎ হয়,
ও যদি আমার সাথে অন্যায় না করে, আমাদের সাথে অন্যায় না করে, তাহলে আমি একটা কথা বলবো দিদি, দেখো ও সংসারটা করবে। যদি ও আমাদের সাথে অন্যায় করে করে, তাহলে দিদি আমি তোমাকে বলছি, আমার চোখের যে জলটা পড়েছে না দিদি, আমি কিছু বলবো না দিদি, ও কোনোদিন ও সংসার ফিরে পাবে না, পাবে না, পাবে না। কারণ কারণ ও কাজ করার উদ্দেশ্যে আমাকে নিয়ে আসেনি, আমাকে এখানে মানসিক টর্চার করার জন্য, আমার অপমান করার জন্য, আমার কাজটা নষ্ট করার জন্য, ইমেজটাকে নষ্ট করার জন্য কিন্তু এসেছে। এবং তোমাকে একটা কথা বলি, ওর পেছনে কিন্তু অন্য লোক আছে, অবশ্যই আছে দিদি, না হলে এত পাওয়ার। দেখো আমরাও এসেছি, আমার সাথে তো 5টা পুরুষ এসেছে, ওর সাথে তো কেউ আসেনি। তাহলে আজকে আমার পাশে 5টা পুরুষ থাকা মানে ওর পাশেই কিন্তু সেই 5টা পুরুষ থাকা, দাদা এবং ভাই, তাই তো? তাহলে আমি আছি দিদি হিসাবে, এটাই তো না? তো এটাই যদি আমাদের ক্লায়েন্টের সাথে যদি আমাদের আমাদের যদি সমাজ সেবিকাদের বন্ডিং না হয়, তাহলে আমরা কাজটা করব কার জন্য? কাজ করবে কি করে, করা তো সম্ভবই না কাজ। আমরা তো কাজ করি, পরিশ্রম করি, টাকা রোজগার করি, লাতিজাটা খাই, কিন্তু সহানুভূতিটাও নিশ্চয়ই চাই। আর তারপরে তোমার এই যে গাড়ি নিয়ে এসছো, গাড়ি ভাড়া দিল্লির মতো জায়গাতে। আবার শোনো, আমি ছোট গাড়ি করে আসতাম, আমি ছোট গাড়ি আনলাম না ওর বরকে আমি গাড়িতে তুলবো বলে। আজকে শঙ্কর ভাইয়ের গাড়ি আছে, আমি কিছু না, আমি শঙ্কর ভাইয়ের গাড়িটা নিতে পারতাম, আমার বড় গাড়ি করার কোনো প্রয়োজন ছিল না, বড় গাড়ি এমার্জেন্সিতে আসে না, আমার সাথে তো খোকন দা আসে, অন্য কেউ তো আসে না, আজকে ড্রাইভারকে নিয়ে আমি কেন ভুগছি? হ্যাঁ, তাই তুমি দেখো তেলের দাম না, একটা গাড়ির ইউনিয়ন, আমি তো লাইভ ক্যামেরায় দেখালাম, গাড়ির ইউনিয়ন থেকে একটা ইনোভা গাড়ি ভাড়া করলে কত টাকা করে নেয়, খুব কম করে চেনা পরিচিতি হলেও কত করে নেয়, সেই টাকাটা দিয়ে হিসাব করুক না, দেখুক না মানুষ কত টাকা বেরিয়ে গেছে। এখনো তো রিটার্ন আছে, এখনো কাজ করা বাকি আছে, একটা হোটেলে থাকছি, এতগুলো লোক, তাদের খাওয়া দাওয়া, রুম চারখানা। তাও তো দুজনকে নিয়ে নিই, এবার পয়সা দিতে পারবো না বলে চারজন ভাই আসে, আমি দুজনকে নিয়ে নিই, তাই না? আমি এবার তো দুজন এসছে, তাহলে আমিও তো চাই ক্লায়েন্টের পয়সাটা বাঁচাতে। আমি যদি বলি আমি চারজন ছাড়া যাবো না, ও তো কিছু করতে পারবে না, আমাকে জোর করে নিয়ে আসতে পারবে না। আমি মানে দুজনকে নিয়ে এসেছি এবার, তাহলে তুমি বোঝো আমি আর কি করতে পারি দিদি। যে না, দুজন গেলে একটা পয়সা খরচা হবে, দুজন গেলে একটা পয়সা খরচা হবে, আমার সামনে একটা প্রোগ্রাম আছে, আমি একটা আমি তো এখান থেকে কষ্ট করে রোজগার করছি, তাই তো দিদি? আমি ওই রোজগারে মানুষকে আমি একটুখানি পরিষেবা দেবো, মানুষের সাথে একটুখানি কথাবার্তা বলবো, একটু আনন্দ করব, আর একটু টাকা যদি বেঁচে থাকে ফান্ড থেকে, তাহলে আমি চেষ্টা করব টুকটুক করে নিরূপা গাইনের কাজটা করতে। এই মানসিকতা নিয়ে তো আমি কাজটা করতে এসেছি না? আমি তো মিথ্যা কথা বলবো না যে আমি রোজগার করার জন্য আসিনি, অবশ্যই রোজগার করছি। সেখানে যদি তুমি কাজ করতে না পারো, কাজ করতে না দে, ওর তো স্বামীর দরকার নেই, ও তোমাকে ফাঁসানোর জন্য এখানে এসেছে। হ্যাঁ, ওর স্বামীর দরকার নেই, সত্যি কথা দিদি। ও যদি কত মেয়েদের সংসার জুললাম আমি, মাম্পি সংসার করবে না দিদি, ওর মালপত্র ফেরত আনতে গিয়ে আমি কান্নাকাটি করে, আমি একবার মাম্পির হাতে চেপে ধরি, একবার সুব্রতর হাতে চেপে ধরি, ওদের সংসারটা আজকে কত সুখের জানো। আজকে সুপ্রিয়া কালকে ফোন করেছে, সুপ্রিয়া বলছে কি, ম্যাডাম আমি আমাকে শ্বশুরবাড়ি থেকে ফোন করতে দেয় না, সব নাম্বার ডিলিট করে দিয়েছে। তো ও ফোন করেছে, ওদের ওখানে কি বিপদে পড়েছে, সে আমার কাছে আসবে বলে মঙ্গলবারে ফোন করে বলছে কি, আমার কাছে কল রেকর্ডটা আছে আমনি দিদি ভাই, বলছে কি যে তোমার যদি কোনো রকম কোনো ক্ষতি হয় বা কোনো বিপদে হয় বা কোনো আন্দোলন করো, তোমাকে যদি কিছু হয় তুমি আমাকে বলবে, আমি ঝগড়া জাতি অশান্তি করে আবার চলে যাব, তুমি যদি আমাকে সংসারে ফেরাতে পারো তুমি আমাকে আবার দিয়ে যেতে পারবে। কালকে সুপ্রিয়া ফোন, এই কালকে বলছি যেদিনকে আসবো বৃহস্পতিবার, গলার জন্য ওষুধ আনতে গিয়েছি ওষুধের দোকানে, ওই ফোনটা করে আমাকে এই কথা বলছে। সেই মেয়েটি আজকে ভালো আছে, তার স্বামী ভালোবাসছে। তাহলে কত ফাইট দিয়েছি বলো সুপ্রিয়ার জন্য, সুপ্রিয়া আমার পাশে ছিল বলেই তো ফাইটটা দিতে পেরেছি। ও তো গরিব মানুষ, ওর কাছে তো ন্যূনতম পয়সা হলেও তো নিয়েছি দিদি। দেখো দেখো, আমি যখন তোমাকে কোনো কাজে নিয়ে নেব, হ্যাঁ, তোমার তোমার সাহায্য নেব যখন কাজের জন্য, তখন আমাকে তোমার কথা একটু শুনে চলতেই তো হবে, এটা তো নিয়ম। হ্যাঁ, এটাই তো কথা, সবাই শুনে, শুধু ওই শুনলো না, আমি না শুনলে আমি কাজটা পাবো কি করে, যে দরকার নেই।
ও জানে ও স্বামী কোথায় আছে, ও স্বামীকে দরকার নেই, একদম ওর স্বামীকে দরকার নেই, ও তো এসেছেই তোমাকে ফাঁসাবে বলে এতদূর নিয়ে এসেছে, এখানে ওর পেছনে লোক রয়েছে, হুম। তুমি খুব সাবধান, ভোরবেলা রাস্তায় লোকজন বেরোনোর পরে তুমি রাস্তা বেরোবে, হ্যাঁ হ্যাঁ বাস নিয়ে অবশ্যই, বেরোবে, একেবারে ওই ভোরবেলা মানে 4টে বাজে 5টার সময় বেরিয়ে যাবে, তখন রাস্তায় শীতকালে লোক থাকে না, খাবার নিয়ে আসো, মোয়াটা 10টা কি লিখে লোকজন দিলাম যদি এখানে থাকে, তোমায়, চার্জে দাও ফোনগুলো, চার্জে দাও, চার্জটা দাও না তুমি ততক্ষণ, চার্জটা দাও, ওগুলো সব করো, চার্জটা দাও, ফোনে চার্জ নেই এক ফোঁটা, ঠিক আছে ফোনে চার্জ দাও, চার্জটা দাও, যেটা বলছি সেটা শোনো, রাস্তায় যদি 10টা লোকজন থাকে না না, দেখে নাও, দাঁড়াও দিদি 1 মিনিট, ফোন করে হ্যাঁ হ্যাঁ আমি ফোন করবো না কিন্তু কাউকে, তোমাদেরকে লিখে দেব, দেখো কি লিখলাম, দেখো লিখলাম কি, আমার অফিসের ফোনটা কই দেখি, জানি না মানে, দেখি কলটা দেখি, এটা যেটা কে বাড়ি মারছে, এইটা বাড়ি মারলো, গাড়ি থেকে মোয়াটা নিয়ে এসো, হ্যাঁ দিদি, হ্যাঁ বলছি সকালে বলছি, কারণ রাস্তায় যদি 10টা লোক বেরোয় না থাকে না, হুম তাহলে হুম অন্তত তার মধ্যে 2টো লোক তো ভালো হবে, অবশ্যই অবশ্যই, হ্যাঁ তুমি ও নিজে তখন কি করছো, তোমার কিছু করতে পারবে না, 2টো লোক হলেও এগিয়ে আসবে, ওই মোয়াটা নিয়ে আসো, অতএব লোকজন না থাকলে তুমি বেরোবে না ওখান থেকে, মোয়াটা নিয়ে আসো, বুঝলে, হুম এটা সবসময় মাথায় রাখবে, আর খাতাটা দাও, সেদিন যা ন্যাকামি করলো লাইভে, হ্যাঁ হ্যাঁ নাটক করে গেল তোমার সাথে, হ্যাঁ আর আজকে তার চেহারা পাল্টে গেছে, হুম কথাবার্তার ধরন চেঞ্জ হয়ে গেছে, আর মুখের ভাষা কি, এইদিক দিয়ে পেছন দিয়ে আসো, পেছন দিয়ে আসো, তোমার তো অনেক পেছন ধৈর্য, অনেক দিয়ে, মাথা উফ ঠান্ডা, আমি অবাক হয়ে যাই সত্যি তোমার ধৈর্য দেখে, শুধু ধৈর্য না দিদি, আমাকে সবাইকে পরিচালনা করতে হয়, কারো কমন সেন্স নেই, এত মানে তুমি এত ছোট আমার থেকে, তাও না আমার মনে হয় তোমার পায়ে হাত দিয়ে প্রণাম করি তোমার ধৈর্য দেখে, আমার তো মাথা গরম হয়ে যায়, এই এইরকম ভাষা শুনলে আমার মাথা গরম হয়ে যেত, আমি মেরেই দিতাম, আর তো কি ধৈর্য সহ্য তোমার, ওটা ওখানে রাখো, ওইগুলো করো, সত্যি আজকে তোমার এত ধৈর্য বলেই তুমি এই কাজগুলো করতে পারো গো, এত মানুষের এত জ্বালা তোমাকে নিতে হয়, তুমি কথা বলছো কেন, কে বলছে এটা, ওই যে ওই ছেলেটা, হুম কি বলছে, বলবো ম্যাডামের সাথে কথা বলতে, ম্যাডাম আপনার সাথে এসে কথা বলবে, ঠিক আছে তুমি বলবা যা কথা ম্যাডাম কথা বলবে, আপনার তো সেটা রেসপন্সিবিলিটি না হয়, রেসপন্সিবিলিটি ম্যাডামের, ম্যাডাম বুঝবে, আপনি অত দায়িত্ব নিয়ে নেবেন না, আপনি ওর হাজবেন্ড নয়, আমি কথা বলে যাব, আমি তো চুরি করে যাব না, নিশ্চয়ই তুমি কথা বলে বেরোবে, কথা না বলে বেরোবে না, না ওখান থেকে ম্যানেজার বলছেন যে এরকম, যে মোয়া আনতে যাওয়া মানে পাঠানো পাঠিয়েছি তো, হ্যাঁ তো আমার কথাগুলো কি, উনি বলছেন যে আপনারা ওনাকে একা রেখে যাবেন না, ওনাকে নিয়ে যাবেন, ওনাদের দায়িত্ব আপনার, ড্রাইভারকে সবাইকে বলছে, ভাইদেরকে, ম্যানেজারটা, যে ম্যানেজারটা ও ইয়ে আচ্ছা করলো, আচ্ছা বুঝতে পেরেছি বুঝতে পেরেছি, মানে আমরা রেখে যেতে পারি না, আমি আমার আমার দায়িত্ব তো নেই, ও আর ম্যাডাম এসেছে, ম্যাডামকে বলে দিয়েছি, ওদের রুম ওদের আলাদা, ওদের মতো ওরা চলবে, আমি তো বলে দিয়েছি, ওরা যাবে,
ও না, ম্যাডাম বুঝবে, হ্যাঁ ম্যাডামের সাথে কথা বলবে? এখন ওই যে ম্যানেজারটা আছে, যে ওই যে ওই হাত ধরে ডাকছিল হচ্ছে, তার এখন ওর উপরে খুব দরদ উতলে উঠেছে। বাবা, এই মেয়েও জঘন্য মেয়ে একটা, সত্যি। এখন তুমি যতক্ষণ না বেরোতে পারছো শান্তি পাচ্ছি না। সে তো জানি, তোমরা সবাই বয়স্ক বয়স্ক মানুষরা সব ওয়েট করছো। আমি তো জেগেই আছি হ্যাঁ এখনো, জানি তো সেটা, এগুলো সে আমার থাকবো, সব জেগে সিক্স থাকবো, সেন্স জেগে কাজ থাকবো। করে, তুমি কতটা বিপদের মধ্যে আছো বলতো, তার এই জন্য তো চিন্তাটা লিখলাম হয় না? এবং তোমাকে বলছি, আমার সব সিক্স সেন্স কাজ করে। থাকে তো তার সব কিছু তো বলছে, তাই এটা বলারও কারণ আছে। আমি যখন কিছু করব তার পিছনে কারণ আছে, তোমরা কিছু করলে তার পিছনে কোনো কারণ নেই, তোমরা অজান্তে করে ফেলবা। আমি যদি কিছু বলি ভাববা তার পিছনে কোনো কারণ আছে, সেটা সবাই জানে। আমি চিরঞ্জিতদের বাড়িতে যখন গিয়েছিলাম, ওরকম একটা ভয়াবহ পরিস্থিতির মধ্যে, সবাইকে ক্যামেরায় বলে দিয়েছিলাম যে আমি একটা মিটিংয়ে বসছি, কিছুক্ষণ পর আসছি। মানুষ কিন্তু আমাকে ভুল বোঝেনি। শোনা যাক, তোমার কাছে কোনো বিস্কুট টিস্কুট নেই ভাবলে? হ্যাঁ আমি কি কাজু খেলাম, এই যে মোয়া আছে, মোয়া তুও কাজু খেয়ে কি হবে, আমি দেখলাম তো লাইভে, এই তো তুমি মোয়া পাচ্ছিলে নিয়ে এলো, মোয়া। হ্যাঁ খাও, মোয়া খাও, মোয়া খেয়ে জল খাও, কি করবে আর, কিছু করার নেই তো। তবুও জয়ের আমার আমার ডান জিনিস হাত আছে, বাবা, না বলা যায় না, ভয় ভয় লাগছে কোন অবস্থা দেখে, একদমই মুখে দেবে না। ঠিক আছে, সাবধানে থাকো। হ্যাঁ দিদি, হ্যাঁ আমি সঙ্গে থাকো, আছি, সঙ্গে থাকো। আমি সঙ্গে আছি, আছি হুম সঙ্গে হুম আছি, হ্যাঁ। ওই যে আমার সিঁদুর, ওই যে চিরুনি, ওই যে পাওয়ার ব্যাংক, ফোনেও চার্জ নেই, এতক্ষণ ধরে এই পাওয়ার ব্যাংক দিয়ে রেখে দিয়েছি। কি উনি কি বলছে তুমি জোরে বলো, উনি কি বলছে, ওই যে নিচে কি বলছে রিসেপশনে? হ্যাঁ হুম, তার জন্য আর কি বললো, আমরা কি রুম ভাড়া দিইনি? ওনার তো রুম দেখার দরকার, 11টার সময় চেক আউট, 11টার সময়। কি বলছে ম্যানেজার? হ্যাঁ হুম, মজা নাকি? আমি ওনাকে কথা বলছি, ওনার সাথে কেন ধরো, রুমটা চেক করো, এই ইয়ের বাথরুমের মধ্যে কিছু আছে কিনা। আচ্ছা আমরা এখন রওনা দেব, আমরা যাচ্ছি, আপনারা সঙ্গে থাকুন। লুকিয়ে চুরি যাচ্ছি না, বলে কয়ে যাচ্ছি, সকলের সামনে বলে যাচ্ছি, লাইভ ক্যামেরার বাইরেও যাচ্ছি না, লাইভ ক্যামেরা করেই যাচ্ছি, ঠিক আছে? আমরা এখান থেকে গেলাম, এখন তো বেশি, আমরা তো রাতের বেলা পালাচ্ছি না, ভোরবেলা বাজে এখন, সকালবেলা একটা আবার সিন্ডিকেট তৈরি হবে। আমি সিন্ডিকেটকে এগুলো আমি পছন্দ করি না, কারণ আমরা এই কালচারের মানুষ নই, তো সেই কারণে আমরা যেহেতু এই কালচারের মানুষ নই, তাই আমি যেতে বাধ্য হলাম। এখন 4:45 বাজে, আশা করছি ভোরবেলার দিকে রওনা দিচ্ছি, রাত 3টের সময় তো রওনা দিইনি, এতক্ষণ ধরে আপনাদের সঙ্গে আছি, এই একটাই কারণে আপনাদেরকে সঙ্গে নিয়ে আমি যাব। তো
সকলের সামনে বলছি, ওরাও পরে লাইভ দেখবে, ফেক আইডি থেকেও লাইভ যদি মনে করে কেউ ওকে ব্লক করেছে তাই কি হয়েছে, ও ফেক আইডি থেকেও দেখতে পারে, ফেক আইডি থেকে কমেন্ট করতে পারে, ঠিক আছে, তো করতে পারে। তো ও যদি দেখে, আমি একটা কথাই বলছি, আমি এখন যাচ্ছি, টাকা হিসাবপত্র বাদ দিয়ে 1,00,000 টাকা ও আমাকে দিয়েছে, 25,000 টাকা চেয়েছিলাম, 1,25,000, 25,000 টাকা ডিউ আছে, আমি বাড়ি যাব, এখনকার কিলোমিটারের ছবিটাও লাইভ ক্যামেরায় দেখিয়ে দেবো, যেটা আমার দেখালাম সেটা আদৌ সত্যি কিনা, গিয়ে আমি সমস্ত কিছু করে দিচ্ছি, আপনারা সঙ্গে থাকুন। ম্যানেজার যদি কিছু বলে, আমার ডকুমেন্টস আমি রেখেছি, ম্যানেজার 11টা বাজবে চেক আউট করবে, ওরা রুম ছেড়ে দেবে, ম্যানেজার তত দায়িত্ব নেওয়ার দরকার নেই, আর ম্যাডাম তো সবাইকে বলেই দিয়েছে, ওতে ম্যানেজার, ম্যাডাম তো সিনিয়র মানুষ, একজন মহিলা মানুষ, মহিলার যন্ত্রণা বুঝবে। আমি মনে করি যে ম্যানেজারের অত কিছু করাটা উচিত নয়। সব দেখেছো? রুমটা দেখে নাও, ওই ড্রয়ারটা লাইটও চলছে না এখানে, পড়ে যাবো তো আমাদের টর্চ গুলো করি। হ্যাঁ লাইট জ্বালা, জ্বালা লিখিয়ে লাইট জ্বালা দিজিয়ে না পেলে। হ্যাঁ বিল নিয়েছো? বিল তো পেমেন্টের সময় করে, করেনি? হ্যালো, আরে ইয়ে আপ ইন লোগো কে সাথ নিয়ে যা রহে হো ক্যা? ইয়ে লোগ নিচে যা রহে হ্যায় ইয়ে লোগ? ওনার সাথে কন্ট্যাক্ট হচ্ছে। আচ্ছা আচ্ছা, ম্যাডামকে নাম্বার দিয়ে ম্যাডামকে সাথে বাত করুঙ্গি মে। বলছি নাটক আপনি এসে মত বলিয়ে, এসে মত বলিয়ে, মে নাটক কর রহি হো আপ কিউ বল রহি হ্যায় মুঝে? ইয়ে দো লড়কিয়ো কো মেরি, হ্যাঁ মে মেনে আপনি নহীঁ গই, মে নহীঁ গই, মে বিল লেকে আই হুঁ, ম্যাডাম কে সাথ মে বাত করুঙ্গি, পহলে মে রুলস জানতি হুঁ মে। आप उसके बारे में इतना क्यों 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 बोल रही है आप? मैडम इस तरह का आप उसके लड़कियों को, आप उसको उसके साथ फोन क्यों कर रही है? क्योंकि वो मेरे से बोल के गई है, वो रात ठीक है तो मैडम के साथ मैं बात करूंगी, रात में क्यों जाऊंगी? जा रहे हो ना रात में? मैं क्यों जाऊंगी रात को? मैं क्यों जाऊंगी? मैं मैडम के साथ बात करूंगी पहले, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे पास। नहीं मैडम ठीक है, कमाल करती है, कभी कुछ कर रही आप जो काम है आपका मैनेजर का जो काम वो करिए, मैं मैडम के साथ बात करूंगी। देख रहा हूँ, हाँ हाँ हाँ, मरे हुए को छोड़ के इस तरह जाना है? हाँ मैडम ने तो उसको बोला, पुलिस ने कंप्लेन करो। नहीं मैम कौन আমাকে কেস করতে বলছে কমপ্লেইন করতে বলে? मैं बोल रही हूँ, मैं बोल रही हूँ पुलिस को कंप्लेन करने के लिए। आप बिल पेमेंट किया ना? आपको तो बिल पेमेंट किया तो बिल दे दीजिए, मैं उसके साथ मैं बात कर लूंगी, वो मेरा क्लाइंट है। और मैडम का नंबर दीजिए, 9 नंबर दिया, 1 नंबर मिस्टेक हुई मैडम को, मैडम के साथ बात करवा दीजिए। इसका जीएसटी का और देना पड़ेगा आपको? हाँ जीएसटी लीजिए ना। शंकर विश्वास, क्या नाम है? टाका दिए जाबा ना? देबो काकीमा, सब देबो, क्यों देबो ना? फिरित दिबा सब देबो। हाँ দেবো বলেছি তো দেবোই, আমি বোনকেও বলেছি, কিন্তু দেবো আমার সাথে ওরকম মিসবিহেভিয়ার করছে, কিন্তু দেবো, কেন দেবো না?
অবশ্যই দেবো কাকিমা, আমি বলেছি দেবো দেবো। রাত এখন বাজে সাড়ে তিনটে, তিনটে হ্যাঁ সাড়ে তিনটে বাজে রাত। ও আচ্ছা, ওই গড়িটা তো, গড়িটা তো চারটে বাজতে দশ দেখাচ্ছে। হুম হুম, ঠিকই বলছো বোন, তুমি যেটা বলছো সব মেনে নিচ্ছি। তুমি লাইভ করো, সব কিছু করো, আমরা কোনো মিথ্যে বলবো না। এখানে সিসি ক্যামেরা আছে তো, সিসি ক্যামেরায় সবই থাকবে। উনি তো ওখানে নোট করলেন, বিলে যেটা বলবে সেটা তো হবে, উনি তো আর ওর কথা শুনে নোট করতে পারবে না, তিনটে বাজে, ওনাকে তো ঘড়িটাই দেখতে হবে। স্যার আমি কথা একটা বলবো, এত রাত্রেবেলা আমরা ছুটি নিচ্ছি না, আর একটা যেহেতু সমস্যা হয়ে গেছে এখানে, একটু ক্লিয়ার হবে, দিনে লোক আসবে, ঠিক আছে? দিদিও যেহেতু কালই এসেছিলেন, আরেকজনও ম্যামও এসেছিলেন, ক্লিয়ার হবে তবেই আমরা এখান থেকে যাব। তখন তো আমিও বলছি ইংরেজি তো একটা প্রবলেম হচ্ছে, ঠিক না স্যার? ইসমেন তো যে প্রবলেম চল রা হ্যায়, বিল দিয়েছ, জিএসটি কিতনা দেনা পড়েগা? চার চার সো দিজিয়ে, শাম দিন মে জায়েঙ্গে তব। मेरा कहने का मतलब ये है, देखो मेरी जिम्मेवारी है आपकी, ये आपको लेके आई है, मैं आपको नहीं जानता, ठीक है ना? इन्होंने पैसा दिया, इन्होंने रूम दिया, आप मेरा चेकआउट टाइम है 11 बजे का, आप इनके साथ जाना चाहती हो नहीं जाना चाहती हो आपकी मर्जी, ठीक है ना? लेकिन मेरा काम है इनके साथ भेजना, आपका जाओ मत जाओ ये आप जानो, मैं 11 बजे मैं आपको रूम से भगा दूंगा। जी ठीक है, बस सही বিলটা দাও, চারশো কত টাকা জিএসটি দিয়েছো? এই যাও, শঙ্করের ওরা ওই করতে পারে না, যাও তোমরা নিয়ে আসো, শঙ্করকে নিয়ে আসো, হ্যাঁ প্রেম নিয়ে আসো, ক্যামেরাটা ধরতে হবে তোমাদের, ক্যামেরা ধরো, ফাঁসিয়ে দেবে। শঙ্করকে কিভাবে চেপে ধরেছে দেখো, একটা ছেলেকে একটা মেয়ে এইভাবে করতে পারে? কেন আমার টাকা তো নিচ্ছে, আমার টাকাটা কাজটা করে দিল না, আমাকে ফিরিয়ে দিতে হবে না? তোমাকে বললো তো দিয়ে দাও, আপনি রাত করে ছুটি দেন ওদের, তোমাকে বললো তো দিয়ে দাও, আমি লাইভ করছি, এই প্রবলেমে কালকে সাড়ে এগারোটায় ভিজাবো, নেই তো আমি নিয়ে যাই, টাকা দিন একটা মেয়ে মানুষ কষ্ট। ম্যাডামকে নাম্বার দিয়েছি, তুমি এদিকে এসো, ম্যাডামের সাথে কথা বলবো, এদিকে এসো, কাউন্টার,
একটা মেয়েকে কেন ওকে ঢুকছো কেন? ওর বউ আছে, বউ দেখে বাজে বলবে। এক নম্বর ম্যাডাম আগে বেড়ো, বলে তো ঘর।
अरे दीदी बसो ना, जल खाओ, बीड़ी खाओ, मछली खाओ, मछली खाओ, बसो बसो बसो, ऐसे मत में इसे खा दिया हूं, करो करो, पूरी खा रही है मैडम भी आ रही है, मैडम भी अच्छी है हमारी, पावर बैंक दो पावर बैंक दो पावर बैंक दो मैडम को फोन करो ना, मैडम के साथ बात करूंगी। ओके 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 না জল খাবো না এবং তুমি বসো যাবো না বসো বসো যাবো না বসো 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 হ্যাঁ হ্যাঁ বসো বসো ये तुम्हारा आपस का मैटर है, हमारी होटल में क्यों अल्लाह मचा रहा है, हमारा अपने घर अल्लाह मचा रहा है, अपना रेपुटेशन है, तुम वोट पे जाके अल्लाह मचाओ ना, तुम अपने घर अल्लाह मचा रहा है, हमारे घर का सामान तोड़ रहे हो तुम, पैसा भर नहीं सामान मैडम ऊपर से भी ना ऊपर से मैडम कुछ नहीं कर रही, देख रहा हूं ना दीदी সবাই আপনারা দেখেছেন এই দেহ অবস্থা চলে आपने मेरे होटल का और चेकआउट करिया तुरंत चेकआउट रूम इमीडिएटली नाउ एंड आई एम जस्ट कॉलिंग माई पुलिस जी, एक पुलिस अगर आ गई ना तो आगरे की पुलिस को झेलियो तू जी, आगरे की पुलिस को झेल नहीं पाओगी, इट्स वेरी स्ट्रिक्ट टू मच स्ट्रिक्ट, यस यहाँ बैठेगी और दो चार लाख रुपए हम्बल पर्सन दो चार लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे, नो हम्बल पर्सन, बाल पकड़ के क्या किया मेरा मैडम, मैंने तेरा तेरा फोन आया था रात के 2 बजे, व्हाट डू यू थिंक वी आर चूतिया, मैंने उस समय तेरे को कितना समझाया कि जा सो जा चुपचाप सो जा सुबह देखिए, वी विल सी इन द मॉर्निंग, उस दिन मैंने सो गया, नहीं आप क्या समझ रही है मतलब होटल ये रूम से नहीं लगे बोले बोले मैडम, कोई इनका भी राइट है तुम्हारा, एक मिनट रुक जाओ इनको चेकआउट करना, नहीं नहीं मैंने भी बोला तो मैं कह रहा ये लोग चेकआउट करते हैं, ये दो लोग बोल शांति करा, इनको मत छोड़ जाओ मेरे पास यहाँ से, नहीं आप सबको लेके सारे चेकआउट एक साथ, ये मैंने बोला था इनसे, नहीं बिल्कुल सही कहा सारे रूम एक साथ चेकआउट, ऐसे आधे अंदर मत जाओ, नहीं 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 और ये गलत रूम आपने, चलिए जो हो गया सारे रूम एक साथ सारे रूम एक साथ चेकआउट होंगे, आप भैया आप भी अपना सामान अपना सामान पतिया करो बस लो लिया सारे रूम चेकआउट जाओ जाओ की लेके जाओ सामान लेके जाओ और उसमें जो रजिस्टर में साइन मेरा मैडम को तो चूल पकड़ के इधर क्या किया बेटा, इसका आप तरह वीडियो देख सकते हैं बेटा, इसका फोन आया मैडम, आपका नंबर नहीं मिला, 9 नंबर है 10 नंबर नहीं है, इसलिए मैंने आपको फोन नहीं कर पाई, लड़की लोग हैं हम लोग, बहुत मेरी समझ में नहीं आ रहा, आपका जो फोन नंबर है ना वो A1 नंबर मिस्टेक हो गया, इसलिए आप अपना सामान ले आओ, सामान ले आओ, सामान निकलवा सब सामान ले आओ, बच्चे को मैडम अभी चेकआउट कर लीजिए, कर
हाँ कर दीजिए मैडम, अगर कुआशा कर दीदी। देखिए मैडम पानी में जाएंगे, ठीक है? अरे तुम पाल धोड़ोगे रात में, हम कैसे कहाँ जाएंगे? देखिए मैडम, देखिए मैडम, जूतो तो नाम जूतो। मैडम मैडम मैं नहीं जाऊंगी, आप रहिए, मैं आपके साथ बात करके जाऊंगी। आप एक काम करो, आप एक काम करो, पुलिस कॉल करो, रुको जरा। हाँ पुलिस को काम, मैं पुलिस कॉल कर। हाँ हाँ मैम, और जो भी पुलिस करेगी बाहर करेगी, यहाँ कुछ जी जी मैम आज, मैम आज अमीर अमीर जाए ना, शक्कुर बोला मैम आज तो मैम, आप पुलिस बुलाइए। प्लीज आप यही करो, सबके सामने जो भी आप, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। एक मिनट से बैठ जाओ प्लीज, एक एक मिनट आप रुको आराम से। मैम आप नहीं चलेंगे, पैसा भी नहीं है, बारी बारी कुछ भी नहीं, हम कैसे जाएंगे? एक मिनट, एक मिनट आप बैठ जाओ, एक मिनट आप आराम से। हट एक्सक्यूज मी साइड प्लीज, आपने अपना वो लेकर लगेज, मैं यहाँ खड़ी, वो नहीं लगी, आपके साथ में पार्सनल दो मैं ये कह रही हूँ कि कुछ पैसे हो। हाँ मैं दे दूंगी, मैं लाइव कैमरा का उसको फोन किया मैंने मैम, आप आप चले जाने के बाद मैं फोन किया। हाँ और जो डिसीजन लिया मैं आपको जानना चाहती हूँ, क्योंकि आपका नंबर वन नंबर मिस्टेक हो गया। देखिए मैम, देखिए मैम, मैं तो आई हूँ, मैं जो गाड़ी का जो किलोमीटर है वो मैं दिखा रही हूँ मैं, और मैं जब जाऊंगी वो भी किलोमीटर है। मैंने बोला कि आपको मैं सब खर्चा जो है, जो खर्चा है वो खर्चा। आप मेरी बात नहीं समझ रही, समझ रही, मेरी बात सुनिए। इस समय इसके पास एक पैसा नहीं है जाने के लिए। मैम नहीं मैम, आप पूछिए पहले। मैं 200 की बोलो 25,000 टका पाबो बोलो मैडम, 25,000 में उसके साथ दी है, ठीक है मैम? तो वो मुझे बोला कि मैं दे दूंगी होटल में जाके। मैम मैंने नहीं लिया, मैंने नहीं लिया। आप सिलो बोलिए, और भी रूमों में कस्टमर्स हैं, आप समझे नहीं? यहाँ पर हम कॉल नहीं करेंगे तो दूसरे लोग कॉल करते हैं। मैम मैं बोल रही हूँ जो 25,000 उसको देना है मुझे, वो मैं नहीं ले लिया अभी तक, नहीं लिया, ठीक है मैम? मैं नहीं लिया, मैंने बोला जो 1,00,000 रुपया आपने दिया, 1,00,000 रुपया जो आपने दिया खर्चा करने के बगैर, वो मैं जो टोटल में जाऊंगी ना, मैं कैसे जाऊंगी मैम? तो उन्होंने लेके आई मुझे, तो मैं टोटल खर्चा में जो हुए सब हिसाब करके होटल का बिल सब कुछ मैं उसको दे दूंगी। वो तो बात अलग है, 25,000 है उसका पास मेरे जो ड्यू है। अभी आपके पास कुछ पैसा है नहीं मैम, क्योंकि कुछ दो देखिए वो घर जाएगी। हाँ उसको पैसा 10,000 दे रही हूँ मैं, आप 10,000 दो और स्लिप। ओके मैम, ओके मैम, ये रिक्वेस्ट आपका मैम, ये रिक्वेस्ट आपने क्या इसलिए मैं दे रही हूँ, ठीक है? हाँ राइट डाउन इनके पास में SP, DSP, IG, हमें जानती हूँ मैम, के साथ बातचीत करके मैं राइट डाउन ऑल द पेपर। एट दिस टाइम आई एम गिविंग यू ओनली 10,000 रुपी, बट इन फ्यूचर, फ्यूचर जो हिसाब होगा मैं दे दूंगी। ओके ओके मैम, जो भी बैठेगा। ओके मैम थैंक यू, वो आप रिटर्न में लेके और फटाफट आप भी अपना लगेज वगैरह निकालिए और चेक, और चाय पी के आराम से। अब चाय तो अब नहीं पी सकते, नहीं चाय नहीं पीऊंगी मैम, चाय नहीं पीऊंगी मैम, और चेक आउट, ठीक है मैम? मैं बात बोलूँ लास्ट में, अभी तो सुन रहा था। हाँ। क्योंकि हमारा जो पैसा दिया नहीं मैम को, वो पैसा हमारा जमीन बेच के दिया था। एक, एक, मैं पहले आप मेरी बात सुनिए, मैं अब आपसे क्वेश्चन कर रही हूँ जी। आपने पैसा क्यों दिया था? क्यों दिया था मैम? क्यों ये क्या आपके घर में थे जी? हाँ अब अभी हाँ मैम, नहीं कुछ नहीं बोलूंगी। देख आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए थी ना, आपने कुछ सोच के ही दिया था ना जी। अब जो भी फाइट करनी है आप कोलकाता जी,
वॉट एवर फाइट देयर विल बी इन कोलकाता, मैं तुम्हें एज अ सीनियर मदर बता रही हूँ, अगर तुमने कोलकाता के बाहर कहीं पर भी फाइटिंग करी आप बहुत प्रॉब्लम मिल जाओगी। लेकिन वो हस्बैंड का मैटर है, बहुत बड़ा केस बन जाएगा बच्ची, यू कांट इमेजिन, पूरी लाइफ स्पॉइल हो जाएगी तुम्हारी। इसलिए आस्ते आस्ते मेरी बात को समझो, ये कोलकाता की है, तू कोलकाता की है, सुन इनको तू फोन नंबर्स वगैरह सब कुछ जानती है। अभी ये तेरे को 10,000 रुपये तेरे को दे रही है, लिखित में ले दे रही है, बाकी का तेरे को वहाँ पर देना, जो भी देना है उसके बाद क्या करना, जो भी फाइट करनी है वहाँ पर, ठीक है? चलो मैम, मैम मैं 10,000 में लिख देंगी, आप बैठिए प्लीज। मैम बैठिए, आप आइए, ठीक है? नहीं है मैम, अगर आपके पास मैम मैम दीदी अभी तुम्हारे पास पाया पहुंचा ना कॉस्ट को टाका 5,000 उसके पास है, 10,000 में दे रही हूँ, 35,000 है, ट्रेन के टिकट ज्यादा नहीं है। भैया मेरे होटल में और भी रूम लगे अगर तेरे पास है ना तो देख। मैम नहीं, इसलिए मैं बोल रही हूँ, मैं हूँ तो जाऊंगी ना मैम, मैम नहीं कुछ नहीं है मैम। अरे भैया तू चुप तो होगी लड़की, चल जा यहाँ से, उधर बैठ। दीदी प्लीज दीदी डरी को, अरे भाई मैम 10,000 में दूंगी, इधर आ जाओ। देखिए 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 मैम, देखो आप यहाँ आप बैठिए, मैं बैठूंगी। मैम बोल रही है ना, नहीं मैम की जगह है। आप लोग चलिए, ये भी आपके लिए बहुत बड़ा लेसन है मैम, सोशल सर्विस का एक बहुत बड़ा लेसन है, ठीक है? बहुत बड़ा लेसन है, इफ यू वांट टू वेलफेयर अदर्स और क्या होता है, ठीक मैम? ठीक है ना, आप वो 10,000 रुपीज जो भी गूगल पे, हाँ मैं दे रही हूँ, मैं फोन हल किया, फोन पे दे रही हूँ मैं। अब ये कौन है, मम्मी का तबीयत भी सही नहीं है, टेंशन में खाना भी नहीं खा रहा है, तुम आप समझ नहीं रहे हैं मैडम, आप नहीं मैम, जो तो मैं नहीं जाऊंगी, आप उन्हें चुप कराइए, धीरे धीरे बोल क्या, चलो यार मैम आपने भी मैम नहीं गलती से मैम गलती से रमेश तुझे सुबह पूरा संडे संभालना है, जा गोविंदा चलो দেখি না ক্যাশ টাকা ম্যাডামের কাছে আমি সামনা সামনি দেবো, ফোন পে আবার পাবে কি পাবে না, তুমি টাকা ব্যাগ নিয়ে আসো, তোমাদের কাছ থেকে কিছু টাকা দাও, মেরা পার্স লেকে আইয়ে ম্যাম, আপ ব্যাঠিয়ে প্লিজ ম্যাম, ম্যাম ট্র্যাপ হয়ে যাও,
व्यवहार ही होगा, कैसा व्यवहार है ना, और कभी किसी को ऐसे पैसा नहीं देते। अगर हमें सॉल्यूशन नहीं चाहिए था तो हम पैसा क्यों देते हैं भाई, क्यों हमने पैसा दिया, पैसा भी तो हमने इच्छा से दिया होगा ना। শঙ্করের কাছে দেখো কত কি হবে, শঙ্করের কাছে যাও দেখো ক টাকা হবে খুচরো। এটা আমার ধরো, আমি দূর করছি, এটা ধরো। इनको भी रूम चेकआउट करवाओ। रात क्या बजे, 4:50 हो गया, हमने बोला था 11 बजे तक तो रुक सकते। अब चलिए मैम, अब आप भी वो लगेज लेकर रात में हम कहाँ भी जाएंगे, तो चलो सुबह चले जाना, आप सुबह चले गोनो पता हो। लेकिन कोई और नाटक नहीं होना चाहिए होटल में, रिटेन में ले लो रवि, देयर शुड नॉट बी एनी ड्रामा इन द होटल, ठीक है ना। साढ़े आठ एखे देखो कत आज होगा ड्रामा होगा खाली के लिए जी। वो आप स्टेशन पे कोई ना कोई गाड़ी आपको भी मिल जाएगी चेकआउट कर। हाँ तो बस चेकआउट के बाद री एंट्री नहीं दी जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चेकआउट के बाद री एंट्री नहीं दे सकते, उनके साथ है, उनके हम बोल रहे हैं। मैं उनके, मेरे साथ नहीं आया, मैं कार में आया, वो ट्रेन में आया। ओके मैम, आप समझ, नहीं नहीं मैम, मैं कार में नहीं लूंगी मैम, मैम जैसे मारा मुझे पीटा मैं नहीं लूंगी मैम, ठीक है। नहीं नहीं लूंगी, मेरा कार में नहीं लूंगी भैया, बहुत सारे पुरुष है मेरा जेंट्स है, कोई फंस जाए मैं तो क्या करूँ, आप कुछ कर पाएंगे কত? 10,000 টাকা নেই, কত? আমি আর পারবো না, নেই ব্যাগে, নেই ব্যাগে, নেই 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 ব্যাগ, দেখো না, নেই ফোন পে নেই, মেরা নেই। मैम मैम प्लीज रिक्वेस्ट मत कीजिए मैम, मैं जो आया दे दीजिए मैंने। दीदी मेरा एक अनुरोध है, तुम्हें ऑफिस से क्यों नहीं लेबे, ऑफिस से क्यों नहीं लेबे, कोलकाता ही जाबे ऑफिस से लेबे, कोलकाता के ऑफिस में क्या है इसमें, गोनो गोनो 10,000 गोनो ना, तुम्हें गोनो टाका गोनो, दाड़ा जाबे हम कोरी दिबो, कि तुम्हें टाका गोनो मैम, ओ ऑफिस से जाबे मैम, ऑफिस में हां ठीक करबे, एबा फोन करो पुलिस को, दीदी दीदी कर रही है ना, उसके बाद तेरे को पुलिस थाने में बिठाएगी, देखो समझ में नहीं आ रहा बिल्कुल नहीं, वहाँ पे कंप्लेन मतलब जो भी होगा कान सूत्र से होगा, वही कान सूत्र देख, अब तो कान सूत्र इन्हें 100 नंबर करो, 10,000 टका मिला है ना, समझ में, वो भी पुलिस में दियो तू बेटा, पुलिस में दीदी कंप्लेन करके मतलब क्लियर करके चले जाओ, मैं दीदी को भी पता है एक पर्सन में कुछ नहीं होगा, मैम मैं बोल रही हूँ जो मेरा पास है। आप एक काम करिए, पहले आप रूम चेकआउट करिए, कलकत्ता से हमारा अब हमें कोई मतलब नहीं है, एक काम करो, अब आप अपना लगेज निकालो और आप रिक्शा कराओ, ऑटो कराओ, कुछ नहीं करो, स्टेशन पे बैठिए ना, हम्बल बने, रिलायबल बने, आप जो है लगेज लेकर आओ और ऑटो कराओ, स्टेशन पे वेट करिए, ऑटो तुम मत, जो मैं कह रही हूँ उसको सुनो, ऑटो को बुलाओ, ऑटो को बुलाओ, चलो लगेज उतारो, लगेज उतारो, लगेज आप मैम थोड़ा बैठो, ओके मैं बैठी, ओके मैं बैठ, ओके मैम, आप अपने लगेज বলছি আমার জুতোটা গাড়িতে রেখে আসবো, খালি পায়ে যেতে পারবো, আমি এই করে যেতে পারবো না, জুতোটা ব্যাগটা গাড়িতে রেখে আসবো, নিয়ে চলে যাও, যাও রেখে আসো, আমাকে দেখিয়ে যাও না, হ্যাঁ ম্যাম, হ্যাঁ मैंने तो फोन नहीं किया मैम, क्योंकि मैं 4 बजे फोन करूंगी, इसलिए मैंने इयर्स की लाइफ में होटल को खोले हुए कभी मैंने ऐसा केस नहीं देखा।
मैं भी नहीं देखा मैंने सोशल सर्विस में भी मैंने ये एग्जांपल होगा आपके लिए कि हमें किसकी मदद करनी चाहिए और किसकी नहीं। हाँ मैम एक गलती है मैं इंसान को पहचान नहीं बैठी हूँ माय होल फैमिली इज अनेबल टू स्लीप ये थोड़ा और हम लोगों का क्या ना संडे बहुत रशी होता है बहुत ज्यादा रशी मैंने आप मैं जानती हूँ आप सीनियर सिटीजन है मैं डिस्टर्ब नहीं किया चार बजे आपको होटल समझे मैम हाँ कि किसी को भी कोई प्रॉब्लम होती है तो होता है ना पहली बात अगर उन्हें फीस नहीं था तो पैसा नहीं देना था तो वो देगी आज कुछ भी ऐसे आके किशन अगर दे गया चलो कोई बात नहीं कुछ नहीं मैटर सॉल्व हो चुका है आपका सर मेरा गलती है क्योंकि मैं विक्टिम को जिस होटल में मैं रुकती हूँ उसको मैं लेके नहीं आऊंगी क्योंकि गरीब इंसान है ना इसलिए मैं इन्हें लेके आया ठीक है मैम सर मैं होटल का खर्चा मैं सब मैंने किया ठीक है यहाँ पर बहुत सारे पीटा मुझे मारा दस साल में सोशल कम कर रही हूँ दस साल में फील्ड वाइज आपने इनसे कितने पैसे लिए देखिए मैंने मांगा उन्होंने लेके आया ना मैंने मांगा ये खर्चा जो है अभी गाड़ी का जो खर्चा है 40,000 समथिंग है होटल का जो होटल का सॉरी कार का जो यह है होटल का टैक्सी है नहीं बाय कार लेके मैं कलकत्ता से आई हूँ ये टैक्सी से आप किसकी टैक्सी से नहीं इनोवा से इनोवा नहीं किसकी कार किसकी है ओनर कौन है मैं करी क्या मैंने किया तो टैक्सी हुई ना नहीं तुम्हारी गाड़ी है मेरा गाड़ी नहीं है मैं जो किराए वाला गाड़ी है वो टैक्सी मींस हाँ ठीक ओके सर टैक्सी ओके मतलब हाइपर में जा रही है तो इसलिए क्योंकि हाइपर में तो इतना मारा इतना पीटा तो मैं पे हाइपर में जाऊंगी ना हिंदी मुझे ज्यादा आता नहीं इसलिए मेरा प्रॉब्लम है कोई बात नहीं आप शांति से दो चार मिनट बैठो ओके मैम आप जब बोलिए तब मैं पहले चेकआउट ये होगी ओके मैम उसके बाद आप ओके मैम अच्छा अब आपने कितना पैसा हाँ उसको बोला मैं 125,000 खर्चा है 125,000 क्योंकि देखिए मैं कब घर लौटूंगी ये मैं नहीं जानती हूँ काम करने के बाद मैं जाऊंगी ठीक है उसको हस्बैंड को मैं ढूंढने आई हूँ आज उन्होंने बोला दिल्ली कल बोला आगरा मैं जाऊंगी सब घूमूंगी उसके साथ हाँ मैं आगरा आई हूँ नदिया डिस्ट्रिक्ट नदिया देला हाँ नदिया पश्चिम बंगाल हाँ चैतन्य महा प्रभु का जहाँ जन्म स्थान है सारे कस्टमर्स डिस्टर्ब सारे लड़के का डिस्टर्ब हो रहा है हाँ सर अब आपको इन्होंने पैसे दिए नहीं है अभी हाँ फोन पे किया 125,000 मैंने मांगा हाँ। काम करने के लिए उन्होंने बोला मैम 25,000 जो मैं होटल में जाके दे दूंगी और 1,00,000 रुपया अभी मैं सेंड करती हूँ आप गाड़ी बुला दीजिए आप गाड़ी बुलाइए आप मेरा काम कर दीजिए मैंने उसको बोला जो मैं अभी पूरा पेमेंट नहीं होगा तो मैं काम नहीं करूंगी उन्होंने बोला नहीं मैम प्लीज कर दीजिए मैं वापस जाके दे दूंगी ठीक है 25,000 आप उसके पास दी है ठीक है 1,00,000 रुपया उन्होंने पेमेंट किया और मैं आ गया उसके बातचीत बात के ऊपर बिजनेस करके यहाँ आ गया यहाँ आके मैं उस स्टेशन में है उसका स्वामी उसका हस्बैंड को ढूंढ रही हूँ मैं हम लोग उसके साथ लेके ये तो आप भी मैं हल्दिया की रहने वाली हूँ ना अच्छा नदिया की है नदिया जिला आप नदिया जिले की नदिया जिले की नहीं नहीं कुछ भी आपको ये पहले से जानती है नहीं लाइव फेसबुक में जो काम करती हूँ वो देख के मेरा पास आया अच्छा फेसबुक में देखा हाँ तुम दूसरे डिस्ट्रिक्ट रहती हो या दूसरे ऑल इंडिया का काम दाओ ना कार्ड दाओ ना ऑल बैगर मुझे कुछ है जिसमें बोलते बोलो ऑल इंडिया में काम कर रही हूँ 10 साल तुम्हारा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है नोदिया डिस्ट्रिक्ट नोदिया इनका कुछ भी डिस्ट्रिक्ट इनका कुछ भी डिस्ट्रिक्ट कितना डिस्टेंस है दोनों में नॉर्थ बंगाल उसका और तुम्हारा बहुत सारे ट्रेन में तो 5-7 घंटा लगेगा हाँ दूर है।
अब तो बाकी का पैसा फिर एक काम करो ना, अब ये काम नहीं कराना चाहते। हाँ मैंने बोला मैम को, सब भी बात किया मैंने, बात हो गई है 10,000। हाँ दे दिया मैंने 10,000 रुपया, अभी कैश दे दिया इन्होंने। हाँ। और ये कह रही है मैं कोलकाता जाके बच्चे को पैसे दे दूंगी। हाँ। मैं थोड़ी रख के लाई हूँ। नहीं तो आप को पे फोन से किए है ना? मैंने फोन पे किया ना, फोन पे 40,000 समथिंग, और अभी कार में हो गया। पुलिस को फोन कर दिया, पुलिस अपने आप सॉल्व करेगी बात का। हाँ एजेंट बात देखिए, अपने आप थाने वाने ले जाएगी, जो है वो करेगी ठीक है। और यहाँ पर अब आप नहीं आएंगे दोबारा ठीक है, वहीं से आप ट्रेन में जाए चाहे कहीं जाए, बस हमारा मैटर करो, हमारा मैटर करो, हमारा मैटर करो, हमारा मैटर करो। फेसबुक के थ्रू इन्होंने कांटेक्ट किया है? मैंने कांटेक्ट नहीं किया सर, हमारा कोई मैटर नहीं है हमारे से, मतलब मैंने काफी इनको समझा दिया। अब आप मैं इतना मैंने टाइम लगाया समझने में, अब आप मत लगाओ, जाओ और सो, संडे का दिन है कल का ठीक है। क्योंकि तुमने 2 बजे मुझे डिस्टर्ब करा, मैंने कहा सुबह हो जाने थे, वो नहीं जाएंगे, कोई ऐसा नहीं होगा, लेकिन सुबह तक तूने वेट नहीं किया, मैंने सो गया, इन्होंने आ गया। अब बिल्कुल नहीं तो आप फिर रूम खाली करके क्यों जा रहे थे इनको? नहीं नहीं, क्योंकि मैडम के साथ जब बात हुई थी तब तक मैंने बोल दिया कि मैं आपका काम नहीं करूंगी, जो पैसा जो खर्चा वगैरह जो है बात जो बैलेंस मनी है तो मैं कोलकाता, आप जाएंगे मेरा ऑफिस से, मेरा गई थी ना उन्होंने, मैं ऑफिस में दे दूंगी आपको, ये मैडम के साथ बातचीत हो गया, इसलिए मैंने मैडम ने बोला सर, मैडम ने बोला कि आपके रास्ता आप जाओ, मुझे बोला ओ उसके रास्ता जाएंगे आप काम करेंगे तो नहीं, नहीं मैम काम नहीं करूंगी क्योंकि उसके ऊपर मेरा डिस्बस नहीं है, डिस्बस तोड़ दिया, एप्लीकेशन भी नहीं लिखा। अब तुम इनके साथ जाओगी या नहीं जाओगी? वो ट्रेन में आ रही है, साथ ही जाना चाहती हो ना सर? हाँ। आपका कोई गलती हो रहा है, मैं बाइक कार में आई हूँ, वो ट्रेन में आई है। अच्छा, मेरा कार में तो लेन देन नहीं है उसका। अच्छा, जगह नहीं है ना उसका, मेरा कार में लेन देन नहीं है उसका ठीक है, वो ट्रेन में आई है और मैं कार में, मैंने क्या कहा समझने में टाइम लगेगा। हाँ हाँ तो तब तक मैं समझ लूँ ना, ठीक है ठीक है। आपने हमारा बेटा बहुत ज्यादा ना वो करा मैम, मैं खड़ी हूँ अभी खड़ी। अब ठीक है, एक जो भी है एक पीड़ित व्यक्ति है उसकी अगर हम हेल्प कर सकते हैं तो कोई सॉल्यूशन, पीड़ित व्यक्ति की हेल्प करने के लिए आई है। मैं आई एग्री विद यू, अब दोनों के बीच में कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है ना, मिस अंडरस्टैंडिंग। ये अगर सोशल मीडिया में डालेंगी ना, हाँ मैं इनमें डालूंगी, इस लड़की ने मेरे साथ ऐसा किया तो नोबडी विल डेयर टू हेल्प। दैट इज अनदर पॉइंट, अनदर पॉइंट नहीं होता, वो सौदा हुआ। हम हेल्प कर, अगर मैं किसी हेल्प कर रही हूं बाल पकड़ के ठीक है, अगर हम हेल्प कर रहे हैं हम क्यों बाल पकड़ेंगे उनको, बाल पकड़ के यहां से इतनी रात में चला जा रहा है। मैंने बोला मैम प्लीज हमारा प्रॉब्लम, अरे मैं कह रही हूं आपको समझ में आ रहा है, चली जा 11 बजे ठीक है इतनी धीमे है कोई और धीमे। मैंने बोला 11 बजे तक टाइम दीजिए, इतनी रात में हम कहाँ जाएंगे कैसे जाएंगे, तो 11 बजे तक टाइम थी हमारा, तो इतनी रात हो गया रूम खाली करने के लिए आ गए, तो मैनेजर ने कॉल किया था आप ये आप छोड़ के इस तरह से जा रहे? नहीं मैं नहीं जा रही हूँ क्योंकि मैम के साथ मैं बात किया, 4 बजे मैम को फोन लगाना, देखिए तो रूल्स है ना सीनियर सिटीजन, आपको 2 बजे 1:30 बजे 2:30 बजे मैं फोन करूंगी क्या? दो बार आपका भी कहना ठीक है, 4 बजे मैं एक सोशल वर्कर हूँ, मैं जानती हूँ, एक सीनियर सिटीजन है, 4 बजे मैं फोन करूंगी मैम को, मैम चेकआउट कर लीजिए मैं जा रही हूँ, वो जाएंगे तो चलिए, और 11 बजे तो टाइम है ना। बार बार किसने किसने पकड़ा? उन्होंने उसका माने लड़की ने माने, ये जो किया है मैडम का तो बेइज्जती किया है, इधर बुला के वहाँ पर धक्का मार के वहाँ पर लेके गए, मैं तो मतलब तोड़ जाएंगे टीवी वगैरह। वो क्या किया है? 11 बजे के बाद चली जाओ मैडम का जो पीए है,
मैडम को जो पीए है आपको उन आपको आपको भी सुबह तक इंतजार कर लेती है। चार बजे सुबह तो सुबह चार बजे मैं जा रही हूँ क्योंकि मैं दो घंटे और देखिए मैं उसके साथ बात किया जी आपका जो पैसा है बहुत समझाया बहुत समझाया बहुत समझाया वो समझाया सो गया सर सो गया ये इतनी रात में चलाया इसकी वजह से तो मैं नीचे रात में नहीं है चार बजे दस मिनट पहले मैं आ रही हूँ मैं चलो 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 ठीक है पुलिस ना बात खत्म एप्लीकेशन नहीं दिया मुझे जब कहीं पे कोई करते हैं तो टाइम तो लगता ही है ना ये कोई पागल है जो कोलकाता से आई है हेल्प करने के लिए शी सफरिंग ऑल्सो कोलकाता से यहाँ तक आना कोई इजी जॉब तो पैसा तुमने कब दिया था इनको परसों दे दिया था परसों ही मैं आया उसके बाद ये रात में आया हाँ। तो देखो अगर इन्हें भगना होता पैसे लेके तो फिर ये क्यों आती अब मैं तुमसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ तो ये फिर यहाँ पर ही क्यों आती काम करने के लिए तो फिर कहीं तो फेथ तो फिर फेथ करना पड़ेगा ना तो फिर यार फेथ करो यार जिस काम के लिए निकले हैं चलो अब एक सेकंड अब मैं समझाता हूँ तो अब जब तुमने विश्वास किया है यहाँ तक आए हो आप लोग इस प्रदेश में यहाँ बैठे हो है ना और ये साथ में है सब तो अब साथ में चले जाओ किसी तरीके से गाड़ी में गाड़ी में ले जा यार कर दो इनकी हेल्प छोड़ अरे अमर के पापा एक मिनट उसने नंबर कॉल करके पुलिस को बुलाया है ठीक है ना तो उसे अब वो जाएगी वहां पे थाने में हम क्या करें मैं इसको बोल रही हूँ ये देख यहाँ का मतलब वो मेरे भी उसमें अब मेरी बात को भी नहीं सुन रही है वो नहीं क्यों नहीं सुनेंगे मैम आप इधर ही प्रॉब्लम थी क्यों आप तो आपने कहाँ सुना मैंने आपको बोला ना आप फिर से जा और मेरे कहने से इन्होंने 10,000 रुपए दिए ना जी वो तो जाने का टाइम पैसा दिया ना जी तो अभी भी देखो 24,000 बैलेंस जो टाका है मैं दूंगी ऑफिस में जाके और कोलकाता में रहती दूंगी मैं बोला उसको नहीं तो फोन में आपके आज नहीं है ना मैं भी जाऊंगी सर इतना दूर फोन पे मैंने डाला था आप भी इंसान है मैं भी इंसान हूँ आप देखिए एक मिनट रुको हाँ मैम सर बोलिए आप देखिए 24,000 रुपए आपका यहाँ नहीं 25,000 में उसके पास में ड्यू है वो उसका पास है मैं नहीं लिया एक मैम ने बोला 10,000 में दूंगी 10,000 मैं दे दिया 35,000 उसके पास अभी है ठीक है और वो ट्रेन में जाएंगे मैं बाई कार में जाऊंगी हाँ बार मैं बाय कार में जाऊंगी कोई बात नहीं आप ना बता देना आपका ही पॉइंट सॉलिड है बिकॉज़ यू आर अ सोशल यू आर अ सोशल वर्कर योर पॉइंट इज स्ट्रांग और मैं तो हिंदी नहीं जानती हूं कोई बात नहीं यहां पर सब इंग्लिश इतनी जानते हैं इतना आई वांट टू से यू आप तो मुझे देखा नहीं आई वांट टू से यू ओनली मैम जो जो बोला मैंने सब सुना है सब सुना है मैम ने जो जो बोल रही है मैं सब कुछ मान रही हूँ मैं क्योंकि मैं भी तो घर लटूंगी इतने सारे इंसान हैं मेरे पास नहीं नहीं आपको भी घर जाना है जाना है ना यहाँ से आने जाने का तो खर्चा खर्चा कौन देंगे वही तो देंगे ना हाँ खर्चा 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 एकदम कटने के बाद कटने के बाद मैं दे दूंगी एकदम एकदम हाँ यही है इसका सोल्यूशन बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि आप उनके कहने पे ही आए हाँ। तो मैं टेस्ट खत्म हो गया हाँ। यहाँ तक का खर्चा देखे हाँ। आप अपने घर वो अपने घर हाँ। लेकिन ये है कि पे फोन में आपको फोन पे मैंने मुझे दे दिया 40,000 तो अभी बिल हो गया होटल के बाद खाना के बाद ठीक है और मैं जाऊंगी ना गाड़ी में तेल तो लगेगा मेरा जो पर्स में ये सब दे दिया मैंने जो खुचरा पर्स मेरा पास है मैं सब दे दिया क्योंकि मैं जाऊंगी जो बैलेंस रहेगा मैं उसको पास दे दूंगी क्योंकि मैं सोशल वर्कर हूँ मैं सोशल वर्कर हूँ सर ना मैं तो काम करूंगी दुनिया में घर तो नहीं बैठूंगी ना मैंने देखा प्राइस मिलते हैं और इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं लाइफ में आप समझ रहे हैं ना मैम हाँ मैम
हमको ऐसा मिलता है जिससे कि हम आगे के लिए और लर्निंग को सीख सकें। नहीं नहीं ये तो आज तो हमें ये बड़ा अच्छा लर्निंग मिला है। 3500 मैं पूरी बार जूझ चुकी हूँ ऑल इंडिया में सर। मैं वही तो कह रही हूँ, आप वो एग्जाम्पल आपको मिलेगा और आप हेल्प करने से पहले ना अब 10 बार सोचो। एकदम एकदम सही, ये पहली बार हुआ है तुम्हारे सामने? नहीं और बहुत सारे लोगों के साथ हुआ। मैं जब इधर आ रही हूँ ना, एक मिनट सुन लो। मैं जब जिस दिन यहाँ पे आ रही हूँ तो एक वो के साथ ऐसा ही हुआ था, तो फिर तुमने फिर भी नहीं आने दिया। सही बात है, वो बोल रहा है उनकी बहू गलत है, तो इसकी वजह से मैंने लगा जो दीदी सही। मैम आपने सही बोला है, फिर से वो क्यों मुझे टाका मैंने मानी दिया सेंड क्यों किया मुझे? ये झूठ बोल रही है सर, झूठ नहीं है। आप सब आप देखेंगे मैं चोर हूँ, बाद में आप मुझे की पुलिस में देंगे ना, नहीं तो समझाएंगे ये चोर। तुमने इनका इनका ऑफिस देखा हुआ है? तुमने इनका ऑफिस देखा हुआ है वहाँ पर है? तो फिर तुम अगर ये यहाँ से भाग भी जाएंगी तो तुम वहाँ पर जाके पैसे वसूल कर। भाग क्यों जाऊंगी सर? मैं एक बात नहीं भाग नहीं जाऊंगी, एक बात है। मेरा मेरा पॉइंट ये है कि उनकी सिक्योरिटी के लिए अगर तुम इन्हें नहीं जानती, नहीं इनका ऑफिस देखा हुआ होता, घरवार भी देखा होगा जब ऑफिस है तो वहाँ पर, ठीक है, तो वहाँ पर जाके पुलिस में रिपोर्ट लिखाना करना। कर दी यार। नहीं मैम मेरा घर बहुत दूर, अभी उसका खर्चा तो तुम्हें देना होगा। हाँ, वो तो देना ही होगा, तुम भी मानती हो हम भी मानते हैं, यही इसमें फैसला है, बाकी का पैसा ये वापस करने को तैयार है। तैयार हूँ मैं, तैयार हूँ। वो मेरा वीडियो फुटेज कर ली, मुझे लिखाना है तो लिख के देऊंगी मैं, वो वीडियो फुटेज करेंगे मैं कर दूंगी। आपको लग रहा है कि आवाज धीमे है, नाइट का टाइम है, इस तरीके से चीखने रवि डिस्टर्ब हो रहा है, मेरी सारी लेबर डिस्टर्ब। मैं इतनी रात में नहीं आया खाली करने की, उन्होंने आया इसकी वजह से मैंने आया, मैं परेशान करना किसी को चाहता ही नहीं। वेट करना चाहिए, दिन का वेट करना। चलो कोई बात नहीं, हाँ कोई बात नहीं, दिन का वेट मैम सर, इनका अपनी पर्सनल वो जो भी है वो है। मैं तो अमन होटल मैं तो चली जाऊंगी ना, फोर्स तो नहीं कर पाएंगे। प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती तब रुकती है ना ये, अब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करनी है तो वो जाएंगी, चाहे वो 2 बजे जाए। इसका तो चार्ज लगेगा ना, चार्ज तो बचना है मुझे, सब लोग आई है उसका चार्ज है, खाना का इंतजाम करना, रूम रूम का इंतजाम करना। तो हम तो कल बात हुई नहीं नहीं अब भैया तू चुप हो जा लड़की। मैम आप भी ना बड़ी शांति से, हाँ ठीक है, आप चले जाओ जाओ चलो। तुमको कैसे खबर लगी कि तुम्हारा हस्बैंड यहाँ पर है, इधर साइड में है काम कर रहा है? वो जो काम इसके साथ काम कर रहा है ना साइड में, तो किसी से पता चल गया हमको उसकी वजह से। तो यहाँ पर कौन? अरे यार आजकल तो 50 तरीके हैं, फेसबुक पे डालते, न्यूज़पेपर पे डलवाते कि ये मेरा हस्बैंड गायब हो गया है, तो वो डालता है तो मैम भी मत कर, कोई जरूरत भी नहीं थी तो अपने आप ही ढूंढ सकती थी। अभी तो सब कुछ हो गया है, फिर उसके बाद जब आप किसी पे फेक नहीं कर रहे हो, पैसा भी दे रहे हो, नहीं कर रहे हो यार, मिल तो ठीक करे भाज करे रखो, छोभी तुले भाज करे रखो, छोभी तो तुले 10,000 का स्लिप प्लेस के साथ, ठीक है, जन्म पूरे रखे दाओ, जन्म पूरे रखो, पढ़े हमी करो नीचे ठीक करे, पॉकेटे रखो, चिरे हमी। चाबियां कलर कर लो बेटा, और उनको भाई चेक करवाओ, चेक कर लो जरा मैं यहाँ खड़ी, चार लोगों को चेक कर लो।
जहाँ तक ऑपरेट कर सकते थे वहाँ तक ऑपरेट किया, जहाँ तक कॉपरेट। मैम मेरा गलती आप बोलिए। नहीं आपकी कोई गलती नहीं, हमने जहाँ तक गलती दोनों पक्षों की नहीं है, किसी की नहीं, मिसअंडरस्टैंडिंग। इसमें ट्रस्ट इनका खत्म हो गया, ठीक है, उनका नहीं, मेरा खत्म हो गया, मैं इसलिए चुन मैं घर जा रही हूँ। आप परेशान मत हो, मैं देखिए आपके सोशल वर्क पर, ये आपके लिए एक एग्जांपल है और आपको ऐसी 85 चीजें फेस करनी है, तो यू शुड बी 10 साल में काम करी हुई तब फेस नहीं किया। मैंने क्या कहा, यू शुड बी स्ट्रांग, ओके, क्योंकि आपको यू विल हैव टू सॉल्व सो मैनी प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम का सॉल्व करना आपका नहीं वो है, तो अगर आप ही वीक पड़ जाओगे तो आप प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करोगे। मेरा प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यार इतनी गंदी गंदी बात कर रहा था, किसी को कॉल नहीं किया, ये सही है बोलिए, तब भी मैंने लड़की चुप हो जा, मेरा बिल्कुल टेंशन नहीं, मेरा हस्बैंड नहीं मिला, मेरे को गाली भी दे रहा है, पैसा भी किया, तो मेरा टेंशन नहीं है। मैं एक बात क्या कह रही हूँ, अब जो भी प्रॉब्लम है ना वो वहाँ पर पुलिस में जाके, और जब पुलिस बैठा लेगी वो करेगी सारा वो करेगी, तो अपने आप सब समझ बात करते हैं। अब अपनी माँ को कह भाई ये होटल है, अभी तक मेरी शराफत है कि मैं यहाँ खड़े होने दे रही, मेरी जगह कोई और होटल होता ना तुरंत कॉल करता और चेक कर देता। तो कॉल किसने किया, इसने किसी ने करा है, कौन से नंबर पर कॉल किया, कहाँ पे थाने में, हाँ क्या सो नंबर, उन्होंने रिसीव कर लिया, पता बता दिया हमको, इतनी देर तो लगती नहीं है। नहीं वो सदर थाने से आ रहे, क्या सदर थाने से, हाँ सदर थाने ही नहीं लगता है यहाँ पर, मुझे क्या मालूम, तो फिर मैंने थोड़ी करवाया है, वो अपने लगी हुई है चिपकी हुई है वहाँ पर फोन पे, मुझे क्या मालूम, मैं यहाँ पर खड़ी हुई हूँ और इसको मना कर रही थी आपके सामने, मैंने मना करा था 10 बार, ठीक है आ गई, जाइए अब आप, चलिए चलो और आप ये और कहिएगा कि जो है ना सारी प्रॉब्लम, ये लड़की है, ये सोशल वर्कर है, इनका कोलकाता से ये लोग आए हैं, मेरा मॉर्निंग में रूम लिया, 12 बजे आपस में भिड़ रहे, जब तुम्हारी कोई प्रॉब्लम थी तुमने इस पे इन पे फेत करा, जो भी पैसा दिया जो कुछ दिया फेत के सहारे दिया, अब इसको ये लग रहा है कि मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, मैं समझा के गई कि भाई सुबह रूम चेकआउट कर लेना और आपको जैसे करना हो वैसे कर लेना, ठीक है। 2 बजे फिर इस लड़की ने मुझे कॉल करा, फिर मैंने इसको समझाया कि बेटा ऐसे नहीं करती है, आराम से आपकी बात बताओ, आपकी क्या बात है, अब वो अपने आप अपनी बात बता देंगे, अब इनकी जो भी प्रॉब्लम्स है वो आप जाएं, उनको मैंने पैसा दिया था मेरा काम कर देगा इसकी वजह से दिया, और कुछ नहीं है, आना जाना का जो खर्च है वही, तो मैम बोला 1,25,00,000 मतलब 25,000 देना पड़ेगा, तो मैंने बोला ठीक है मैम हमारा संसद ठीक हो जाएगा, तो पक्का मैम तो सोचा, मैं बोला कि हाँ ठीक हो जाएगा, तो मैंने बोला मैम इससे पहले मेरा हस्बैंड 2 बार भाग गया था, तो उनका नंबर भी चेंज कर रहा था, तो अभी जो मेरा हस्बैंड का न्यू नंबर है वो मेरे को मिल गया, मेरे को अभी तक तो कुछ किसी को दिया ही नहीं है, तो आप क्या करिए, मेरा हस्बैंड क्या आगरा में है मेरे को पता है, तो आप उनको पकड़ सकते और प्रॉब्लम ठीक कर सकते, तो मैंने बोला बिल्कुल सही है, इसकी वजह से मैं बैठी हूँ, ठीक है आपका संसार भी हो जाएगा, सब कुछ मैं कर दूंगा, और मेरा शादी का पहले रजिस्ट्री हुआ मेरे हस्बैंड के साथ, वो रजिस्ट्री भी कैंसिल कर रहा था, तो मैम ने बोला हम सब कुछ कर देंगे, तो मैंने बोला सही है, तो मैम उस टाइम बोला हाँ पैसा भेजो हम रवाना देंगे मतलब आगरा दिल्ली में, तो मैंने बोला ठीक है, तो मेरे को बोला पैसा भेज दीजिए हम फोन पे देंगे फिर अकाउंट में, तो अकाउंट भी डाला मैम का नहीं दिया, शंकर भैया वो भी था अभी भाग गया, तो उनका फोन पे दिया था, तो बोला ठीक है उनकी मोबाइल फोन पे में भेज दो हम तुम्हारा काम कर देंगे। नहीं आपके हस्बैंड का पता चला, पता अभी तक कुछ भी नहीं करा, इसकी वजह से ही प्रॉब्लम चल रहा है, तो मैंने सुबह आज आया था मैम को बोला, मैम मेरे को उस टाइम से बोलने लगा हम तो पुलिस नहीं है कैसे उनको ढूंढेंगे ये ढूंढेंगे, तो मैंने बोला मैम
जब मैंने आपके साथ फर्स्ट टाइम बात हुई उस टाइम आपने क्या बोला था, जो नंबर है आपका पति का तो नंबर है तो लोकेशन टैग करके ना कि उनको पकड़ सकते, तो मतलब सही है, तो इसीलिए मैंने आया, मैं कभी इधर आया ही नहीं है आगरा, क्या जगह का नाम क्या है मेरा कन्फ्यूज हूँ, ठीक है ना, जो भी करेगा आप ही करेगा। अब आप ये बताओ हमसे चाहती क्या हो? मैं चाहता हूँ मैंने जो काम करने के लिए मैम को पैसा दिया तो मैम मेरा काम नहीं करे, तो मैम तो दूर से आया हो, जो खर्चा हुआ वो काट के मेरे को पैसा वापस करे, मेरा यही रिक्वेस्ट है। बताओ अब आप बताओ। मुझे हिंदी ठीक तरह से नहीं आता इसलिए माफी मांग रही हूं। मैंने काफी देर से इनकी केस की स्टडी करी है, 1,00,000 रुपए इन्होंने पे फोन के द्वारा किया गया, ये गाड़ी लेके और ये दो अपने बॉडी गार्ड और ड्राइवर आए, ये ट्रेन से आएंगे यहाँ पर ढूंढ लिया 12 बजे, इन दोनों के बीच में फिर झगड़ा हुआ, रात को हमने सॉल्व कर दिया। अब ये इनका कहना ये चुपचाप चीजें निकल के जा रही थी, क्योंकि मैडम के साथ मेरा बातचीत हुई है, ठीक है, तो इन्होंने इनको रोका, ठीक है, अब रोका तो अब हम चूंकि यहाँ बगल में रहते हैं तो इसलिए यार हम भी आ गए, किसी आदमी के साथ गरीबाई नहीं हो जाए यार, क्योंकि अब ये भी इनके पास भी पैसे है नहीं है, ये कैसे सर मैं दो बात बोलना चाहती हूँ। देखिए मैं नदिया जिला से आई हूँ, मेरा डिस्ट्रिक्ट नदिया जिला, मैं 10 साल में काम कर रही हूँ और ऑल इंडिया में काम कर रही हूँ, मैं राष्ट्रीय प्रेरणा अवार्ड भी मिला मुझे, राजस्थान से मैं अभी 15 दिन पहले अवार्ड मुझे मिला राजस्थान गवर्नमेंट, डॉक्टरेट अवार्ड भी मुझे मिला। देखो होटल का होटल है, धीरे धीरे बोल रही हूँ, और डॉक्टरेट अवार्ड भी मिला इस काम के वजह से अभी। हाँ तो देखिए सर, देखिए सर, पहले आप मेरा बात, मैंने भी यही कहा था, पहले मेरा जो पहले मेरा बात आप सुनिए, पहले जब ट्रस्ट खत्म हो गया दोनों के बीच में पैसा दिया है 1,25,000, चलो लेडीज बुला लेता हूँ सर, तो यही सर और कुछ नहीं है, अभी जो बोला वो सही है बिल्कुल। थाना में जाऊंगी मैं, क्यों भागूंगी, क्योंकि मुझे तो काम करना है ना, ऑल इंडिया में मैं ऐसे चल चल के आई हूँ, मैं काम तो मैं करती हूँ, अवार्ड सब कुछ मिले इस वजह से तो उनके पास गया था, मैंने उनको तो बोला नहीं जो भाग जाएगा ऐसा करेगा, किसी को अवार्ड देने के लिए तो यही पे खत्म। लेकिन एक बस क्वेश्चन मेरे पास एक ही आ रहा है, पे फोन में आपके पेमेंट है ना? हाँ मैंने 10,000 मैं दे दिया, मैं भी कल घर जाऊंगी, कौन देंगे मुझे, नहीं बाकी का आपका खर्चा टोटल और कितना? अभी 40,000 घर जो गाड़ी का जो खर्चा है हो गया। हाँ अब आप पुलिस को एक्सप्लेन कर दीजिए, आप ऐसा है दिस इज नॉट आवर पर्सनल मैटर। हाँ मैं पुलिस को मैं सब कुछ बोलूंगा, पुलिस को एक्सप्लेन कर, ड्राइवर भी है कार भी है, कोई फैसला हो जाएगा कोई ऐसी दिक्कत। हाँ हाँ ठीक है, वो अपने आप ऐसे करके मारा पीटा उन्होंने, फेस नहीं है तो आप ऐसा, सब डॉक्यूमेंट्स है मेरे पास, मेरे पास भी इंसान बेवकूफी में पैसा दे देता है प्रॉब्लम सॉल्व कराने के लिए, मैं कंप्लेन करूंगी उसके बारे में, मैं कमर करूंगी डॉक्यूमेंट देके करूंगी। तो मैं लड़की फेथ नहीं था तो पैसा नहीं देना था, नहीं मैम मैं तो फेक उनको बोला था नहीं, अब आप बोलो मैं पूरा फेक नहीं बोल रहा है और भी ऐसा इंसल्ट कर रही है। वो तो भगा दिया कार, इसको पकड़ ला मुझे है गाड़ी में, वो जो एक जेंट्स है ना जेंट्स को ऐसे करके पकड़ उनको, तो मैं लेडीज हूँ मैं तो भैया हूँ, मैं मेरा तो मैंने उसको झूठे मुझे पकड़ लिया, तो भाई है। हाँ मेरा भाई है तो वो हाँ। पहले से थे उनको पैसा में दिया उनको भी, क्यों क्यों भागेंगे हम लोग, क्यों भागेंगे, दो बॉडीगार्ड है मेरे पास, पैसा ऐसा है जितना है उतना वो कर रहे हैं आपके फोन में। हाँ 10,000 मैंने दे दिया अभी मैडम के पास, कैसे बाद में प्रॉब्लम कर देगा, नहीं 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 ढूंढूंगी नहीं, मेरा ऑफिस में गई थी उन्होंने, ऑफिस में गया कुछ बिहार से, मेरा कृष्णनगर ऑफिस में आई है, मंगलवार ऑफिस है मेरा, आके मुझे लाइव लाइव टेलीकास्ट हुआ उसका जो काट पीट के इनको पैसे वापस दिया मैंने, और घर लौटके मैं दूंगी 10,000 रुपया दे दिया इनको, इनको भरोसा खत्म हो गया,
रुपया था 10,000 मैंने अभी दे दिया 25,000 ड्यू था वो। नहीं तो ऐसा भी तो हो सकता है कि अकाउंट में ना हो तो हाँ नहीं है मेरे पास नहीं है ऐसा ऐसा हो सकता है ऐसा भी हो सकता है मैं भी तो जाऊंगी बैलेंस दे दूंगी लौट के मैं नहीं जाऊंगा इनकी प्रॉब्लम यही सॉल्व करो फिर से फिर उधर सर आप मुझे लिखा लीजिए जो खर्चा है फिर प्रॉब्लम उधर जाके और इनके साथ होगा मैं यही नहीं चाहता हूँ इधर का सर मैं थाना में जाऊंगी खाली करने के लिए इतनी रात में आ गया तो बोला खाली कर दो तो इसकी वजह से खाली में जब ये लोग चेकआउट करना ना इसलिए इतनी बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग होगी और आपस में लड़े जा रहे हैं इतनी जोर जोर से लड़ रहे हैं जिसके हाथ में वो तो हम है ना तो इतने शांत बैठे हुए हैं अदरवाइज आवाज पूरे आसमान तक जा रही है आप समझ लो ठीक है सर मैं निकलती हूँ आप लोग आइए किसी दिन चाय पानी पीने अभी तो स्टाफ भी नहीं है यार चाय भी नहीं पिलवा सकते ये चौथी कितने बजे आता है चाय वाला कितना टाइम रह गया 5:30 में यार चाय पिलवाए यार सब को बाहर आओ बताना ही जाओ तुम लोग आपकी माँ हो रही है हाँ मम्मी क्योंकि मम्मी जमीन बेच के पैसा दिया जाए हमारा प्रॉब्लम ठीक हो जाए इसकी वजह से मम्मी छीन के नहीं लेके आई ना कूचबिहार डिस्ट्रिक्ट से उन्होंने पैसा नहीं लिया बता तो रहे लिया पैसा लिया तो मैंने लिया जो खर्चा है जाने का बाद खर्चा में बाद जो बैलेंस है मैं दे दूंगी हाँ फोन पे मैं दे दूंगी लिख लीजिए क्योंकि जाने के बाद 10,000 रुपया अभी दिया 25,000 मैंने ले लिया उसके पास से 35,000 है ट्रेन में हो जाएंगे मैं तो भाई कार में जाऊंगी ना सर क्योंकि मेरा तो खर्चा है और आप जो गाड़ी का जो आप गूगल सर्च करके मेरा ऑफिस का एड्रेस से मेरा जो गाड़ी का जो अभी होटल पे वो तो किलोमीटर दिखाएंगे ना सर तो बराबर है आज जो ये जो कार है ये कार का जो चार्ज है यूनियन का तो चार्ज होता है किलोमीटर में 14 रुपया 15 रुपया ठीक ना तो होंगे मैं जो जो ऑफिस जाना ना करती तो पैसे खत्म हो जाएंगे 1,000 किलोमीटर है ना 1523 छोबी नहीं आशो ना 15,30,000 40,000 हो गया 15,000 नो डाउट अच्छा 40-40 और होटल का भी दिया हाँ होटल का दिया खाने का भी दिया इसका खाना भी दिया इसका होटल में की रूम का दिया खाना नहीं खाया रूम में है रूम में है तो मैं क्या करूँगी मैं तो बिल पेमेंट किया ना पेमेंट इतनी तो हुआ नहीं है हमको तो मैंने पेमेंट कर दिया रूम का खर्चा क्या होता है खाना का हमको भी तो मालूम है ना क्यों 45,000 का खर्चा सैर तो नहीं झूठ बोलेंगे ना वो तो GST बिल दे दिया 55 हो गया मैंने दे दिया 10,000 और देने हैं इनको मैं मोटा मोटा तुम्हें हिसाब बता दूँ 40,000 खर्चा आ गया नहीं 40,000 आने जाने का 80,000 रुपया 10,000 दे दिया 10,000 रुपया पाएंगे तो मैं गन लुट के दूंगी तो यही आएंगे इनको एग्री दे आप भी लेके आए होने नहीं सर नहीं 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 सर नहीं सर मेरा पास सब लाइव कैमरा है नहीं सर आप कैसे आए ट्रेन में मेरा मम्मी के साथ ट्रेन में इस गाड़ी में इतने लोग आने आने सकते हैं ना ये छोटी गाड़ी है तो ये ट्रेन से आए हैं नहीं तो नहीं मैं जब काम पे जाती हूँ सब जगह मैं कार में ही जाती हूँ कार में जाओगी नेचुरली बात हाँ क्योंकि विक्टिम जो है उसको मैं कार में नहीं लेती हूँ क्योंकि कोई फंसा देंगे इतना सारे जेंट्स है
ठीक है ना, तो इसलिए मैं किसी को नहीं लेती हूँ क्योंकि मेरा गलती है सर, आज मेरा जो गलती है वो मैं मेरा कार पे किसी को नहीं उठा रही हूँ। यहाँ पर जो ऑटो स्टैंड है सर लाइव है सर, सर और जरा मुझे बताओ वो कार पता नहीं है मैम को, मेरा हस्बैंड का नंबर दिया था, बार बार भाग जाता है तो आदमी को जबरदस्ती कैसे धर लोगी तुम, एक बात बताओ। बार बार नहीं, इसीलिए तो हम चाहे प्रॉब्लम एक बार ठीक करके जाए, इसकी वजह से तो ऐसे हम मतलब हो रहा है। मतलब उस आदमी को काउंसलिंग करके ये समझा समझू के ले जाएगी। हाँ। ये और था इसके तो, मतलब ऐसे से भाग जाएगा तो क्या होगा। हाँ, वो है कहाँ, वो उसे बुलाओ, ढूंढने के लिए आए वो अभी मैं तो नहीं जानती। देखिए उसका हस्बैंड मैं क्या काम करता हूँ जानता, वो जो बोलेगा यही तो जानती है। काम करता हूँ नहीं नहीं, इनके होटल में नहीं, वो यहाँ आगरा में कहीं इनको खबर लगी है एक नया नंबर आ गया, तो इन्होंने कहा था नंबर से मैं ट्रेस आउट कर लूंगी वो कहाँ पर। हाँ ठीक है, लोकेशन पर उसे पकड़ के फिर मॉर्निंग होगा आपके थाने में जाऊंगी, एप्लीकेशन दूंगी। मैं हिंदी नहीं जानती, उसको बोला मैंने हिंदी एप्लीकेशन करो। नहीं आप हिंदी खूब अच्छी बोल रही है, कुछ समझ में आ रही है, नहीं लिख तो नहीं पाऊंगी ना। तो एप्लीकेशन कर दीजिए लाइव, तो इंग्लिश में फोन नंबर दे के आपको मैं, आप प्लीज मुझे हेल्प कर दीजिए मुझे, क्योंकि वो यहाँ पर है तो आप पुलिस हम लोगों के हेल्प करेंगे, इसलिए मैं उसका पास को ढूंढ के लेकर आऊंगी। यही बोला मैंने क्योंकि वो मुझे एप्लीकेशन भी नहीं देंगे। मैंने ये बोला था जी इतनी रात में हमको पोजीशन मत करो, थाने में भेजना था थाने में भेजो। वो बोले कि नहीं नहीं मेरे को उनका जोर जब उसके उन्हें चला जा रहा है। रात को डिसाइड ही होगा तो सुबह दिन में आके तब फिर ये बोला के तब मैटर सॉल्व किया है, लेकिन ये उससे पहले जल्दी जल्दी नहीं मैम के ना सर तो पहले इन्होंने रोका। नहीं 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 उन्होंने नहीं रोका, उन्होंने नहीं रोका। मैं जब मेरा डॉक्यूमेंट से होटल ले लिया मैंने, इसको तो मैं यहाँ पर रखना नहीं है ना, वो आइए अकेला जाएंगे अकेला, क्योंकि वो गरीब है। ठीक है रहो, ए मैं सिंपैथी किया मैंने, ए गलती किया और दोबारा नहीं करूंगी। मैं जब जाऊंगी मैं होटल में जब जाती हूँ मैं विक्टिम को उसको होटल का पहचान भी नहीं देती हूँ, और पहचान देने के बाद ऐसा होगा मेरा साथ। ऐसे नहीं हुआ, हम तो क्योंकि सर सुनिए, 4 बजे तो मैम नंबर दिया मैं मुझे जब आप फोन करिए, नंबर मिला मुझे 9 नंबर है, 10 नंबर नहीं है, 1 नंबर मिस्टेक हो गया। तो मैंने बोला इतना सीनियर सिटीजन है उसको मैं डिस्टर्ब करूंगी रात में नहीं, मैं 4 बजे सुबह 4 बजे तो उठती है सब लोग, 4 बजे मैं फोन करूंगी। आप वो जो मेरा जो चेकआउट का जो बिल है बिल में दिखाइए कब मैं यहाँ पर आई, रात 2 बजे धक्का धुक्का देके जा रही है। मैंने बोला पुलिस को तो बुलाओ, नहीं नहीं सब लाइव है मैम सर, काउंसलिंग करके जो भी करना पुलिस को बुलाओ। आप झूठ बोल रही है, झूठ देखो मैं डॉक्यूमेंट दूंगी, होटल में है कि मैं झूठ बोलूंगी, मैं दूंगी डॉक्यूमेंट, सीसीटीवी फुटेज भी है, कुछ तो है। आपका बॉडी भी टच नहीं किया मैंने, ये भी नहीं किया हम दोनों। सुनो मैं आपके साथ लड़ाई करने, आप तो इतनी सारी बोल रही हो, तो बोल चलिए बॉडी के बहुत सारी है, मैं अकेला हूं। सर देखा नहीं नहीं ये झूठ बोल के, मैंने बोला आपने मेरे को मारा, ऐसे बोला ये बॉडी के बारे में कुछ नहीं बोला। नहीं सर मैंने बोला नहीं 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 बोला नहीं, ये आपकी भगवान साथ है, जब इन्होंने अगर छीना झपटी हो रही है तो आप बोल सकते थे, लेकिन नेचुरली बात है यार, इनका काम ही यही है, इसलिए लेके आए हैं, है ना। लेकिन इन्होंने नहीं किया, ये बड़ा काम किया है इन्होंने, नहीं किया तो इसमें कोई दो राय नहीं, कुछ ये प्रोटेक्शन देंगे ना। क्या हुआ, ट्रस्ट जो दोनों के बीच था वो खत्म हो गया, इन्होंने कहा अब ये नहीं ढूंढ पाएंगी, मैं गलत फंस गई हूँ तो बाकी का पैसा ढूंढ नहीं पाऊंगी, नहीं बोला मैंने, पुलिस हेल्प करेंगे क्यों नहीं पाऊंगी। प्रॉब्लम मेरा प्रॉब्लम को आपसे बोल रहा है, अच्छा ये भी अच्छा ये भी गरीब आदमी है बेचारी, ऐसे आप भी देख रहे हो ड्रेस वगैरह से, ऐसा बढ़िया आदमी लग रहा है, अब 1 लाख रुपए दिए हैं किसी को तो क्यों दे रही है सर, इसीलिए क्यों दे रही है उन्होंने, मैं घर जाके लेके आया, लेकिन मैंने ₹1 लाख नहीं मांगा सर, आपने गलत नहीं सर, आपने
नहीं मांगा, मैं एप्लीकेशन मांगा, मैंने एप्लीकेशन मांगा, हम काम कर देंगे, तो मांगा नहीं है, बोलता नहीं थोड़ी ना, नहीं यहाँ पर और पैसे के लिए नहीं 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 मांगा, बोला ना मेरे को, बोला आवेदन देकर और 25,000 दो, उसके बाद हम काम पास से हमारा लड़ाई। सर मैं डॉक्यूमेंट दूंगी आपको, मेरा पास थोड़ा सा काम नहीं, नहीं सर उसको बाप मत पूछो, कैमरा में जो है वो सही है ना, जो बोल रही है वो सही है, मैं ही बोल रही हूँ सर, जो उन्होंने मारा मुझे पकड़ के, हाँ इन्होंने इन्होंने मारा, देखो वो कैमरा में है, दो दो बॉडी गार्ड होने के बावजूद ये इनके बॉडी गार्ड है, ये क्यों हरकत कर रहे हैं क्योंकि ये जा रहे हैं भाई, ये सीसीटीवी है, सीसीटीवी है, वो भाग रहा है, हम लोग खींच के रखा, वो मेरा भैया को पकड़ लिया, वो तो लेडीज है ठीक है ना, कोई केस इनका भैया भी है और ड्राइवर भी है और ये दो ये है, हाँ भाई को बुलाओ, वो लोग चले जाते हैं, मैं खींच के रखा है, मैं भी बोल रही हूँ, क्योंकि देखिए सर आप जेंट्स हैं, मैं लेडीज हूँ, आपने लेडीज लेडीज कॉन्स्टेबल बोला ना आपने, तो जाए कहाँ फिर कंप्लेन है तो जाए कहाँ, वापिस कहाँ जाते हैं, दूसरी जगह पकड़े जाते, क्यों जाएंगे जब वो कह रहे हैं पैसा देना है, दे रहा है अच्छा, ये भी कह रहे खर्चा खर्चा काट के मुझे, हमें काट के मैं घर जाऊंगी, कितना किलोमीटर होंगे बाद में तो दूंगी मैं इस बात पे, लेकिन ये अभी नहीं है इनके पास, फोन पे मैं दूंगी, अभी नहीं है, और इनका इनका कहना ये अभी पैसा दे दो, अभी पैसा नहीं है, 10,000 दे दिया, उधर जाके और लफड़ा करेगा, दूसरी लफड़ा भैया, इसको ऐसे करके पकड़ लिया, तो मैं लेडीज है तो मैं तो चले जा रहे हैं, तो मैं उसको रुकूंगी ना, जब मैं ऐसे करके मैं उसको भाग जाए जाने के लिए बोला, मोबाइल टूबल मेरा मोबाइल टूबल सब दे रहा है, ठीक है अमीना की मोबाइल के नीचे सर, मैंने मोबाइल नहीं छीन लिया, सीसी कैमरा फुटेज है, बोल रहे सर काम नहीं हुआ तो जो खर्चा आप लेके हमको परेशान मत कर, आप भी परेशान मत डॉक्यूमेंट साचे तो छोड़ो, लाइव वीडियो आ रही है सर, हां वीडियो लाइव टेलीकास्ट है सर, ठीक है जिस टाइम मैंने काम हमको दिया था, जो जो काम दिया सब लाइव में चल रहा है, डरो लाइव में, उनकी लाइव में एक्ट थी, उसके चला गया।